शराब अते सिगरेट पीना सेहत लई हानिकारक है। जो हो गया उसने भूल जा बेटा, भगवान की मर्जी के आगे हम कुछ ना कर सके। तू दूसरा ब्याह कर ले बेटा, बाबूजी आपके कहने पे मैंने यो ब्याह कर लिया था। इबिन का घर और इनके मां बाप ही मेरा सब कुछ से, मैं दूसरा ब्याह ना कर सकूं। सफेद कपड़ों में जिंदगी ना कटे बेटा, जो तू कहे तो जो छोरा तन्ने ब्याहते पहलो पसंद था उस गल बात करूं। बाबूजी वह सब पीछे छोड़ गया, दोबारा ना हो सके। पप्पू अज फिर मैनू कुड़ी वाले देखने आ रहे ने, एन पूरी चीकड़ा देख रहा, किते कोई कसर ना रह जाए। टेंशन ना ले जगी वीर, मेरे काम करके तेरा रिश्ता नहीं खड़दा। हाँ तेरे करके खड़ जे तां अड गल है। ओ चल पकाई ना मार, काम ने वेड़ा बदा। 105 106 107 108 109 110 111 लो भी मछियो। पंडित ने मेनू 108 पाउन नु कहा सी ते मैं तिन वध पाईया। जे अजे भी मेरा वीजा ना लग्या ते मैं टोबे जो कढ के तंदूर च पाऊ ते घर दी कड्डी ना रगड़ू। हां ओ बाजी एक बार सुनियो। हां जी बाजी, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल जी। आ भाई जी, अपने करम सिंह दा घर केड़ा पलत? ओ भाई जी, करम सिंह पिंड च 4-5 आ, केड़ा लभदे हो? ओ जिदे मुंडे दा नाम जग्गी आ। ओ भरावा जग्गी भी 4-5 आ, जग्गी केड़ा पालदे हो? अच्छा, जिहड़ा कवैत गया सी ते डिपोर्ट होके मुड़िया। जग्गी डिपोर्ट होके आया? दलेर बंदा भाई जी, मुड़ता आया, एदे नाल दे अजे भी जेलां च सड़ रहे आ।
ਚੱਲ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਜੱਗੀ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ ਤਾਂ ਕਵੈਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜਾਇਆ ਸੀ। ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜਦਾ ਸੀ ਜੀ, ਕਬੂਤਰ ਬਾਈ ਦਾ ਕੇਸ ਪਵਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਕਰਾਤਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਦੀ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਚੱਲ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਜੱਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੱਸ ਬੁੱਕ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ? ਬੱਸ ਤਾਂ ਤੂੰ ਭਰਾਵਾ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਾਤੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜੱਗੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਆਏ ਸੀ। ਉਹ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ। ਲਓ ਬਾਈ ਜੀ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰੋ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਮੱਛੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ, ਮੇਰੇ ਤਾਏ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਆ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰ ਦੋ। ਆਹੋ ਜੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਨਾ। ਉਹ ਬਾਈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁੰਡੇ ਲੱਭਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਜਿੰਨਾ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖੀ ਹੋਵੇ। ਐ ਕਰੋ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਆਹ ਖੰਬੇ ਕੋਲ ਜੱਗੀ ਦਾ ਘਰ ਆ। ਉਹ ਬਸ ਜੀ ਮਾਰ ਗੋਲੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਚੱਲ ਵੀ ਗੱਡੀ ਮੋੜ ਕੇ ਆ ਤੂੰ ਇੱਥੋਂ। ਚੱਲ ਉਹ ਹੈਲੋ ਬਾਈ। ਉਹ ਬਸ ਜੀ ਬਸ, ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ, ਠੀਕ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਬੰਦਾ। ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ। ਪਤਾ ਨੀ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕ ਮਾੜੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਮਾੜੀ ਆ। ਜੈ ਸ਼ਨੀਦੇਵ, ਜੈ ਸ਼ਨੀਦੇਵ, ਸ਼ਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਭਲੀ ਕਰੇਗਾ। ਪਾਉਣੀਆਂ ਬਾਬਾ ਆ ਗਈ। ਰੱਬ ਭਲੀ ਕਰੇ ਬੀਬੀ। ਲੈ ਭਲੀ ਤਾਂ ਉਦੇ ਕਰੂਗਾ ਰੱਬ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿੱਦੇ ਮੇਰੇ ਘਰੇ ਸੋਹਣੀ ਜੀ ਨੂੰ ਆ ਗਈ। ਹਰ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਏਦਾਂ ਹੀ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇਲ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਬੀਬੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੋਹਣੀ ਜੀ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਜ਼ਰੂਰ ਆਏਗੀ। ਲਾਂਗਾ ਪਰੋਣਿਆ ਲਾਂਗਾ, ਪਰ ਖੜਾ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਓੜੇ ਪਰੋਣਾ ਤੇਰੇ ਪੇਕੇ ਤੋਂ। ਲੈ ਮੇਰੇ ਪੇਕੇ ਤੇਲ ਮੰਗਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਬਾਪੂ। ਵਾਹ ਬਾਪੂ ਵੀ ਨਾ ਜੋ ਮੂੰਹ ਚ ਆਇਆ ਬੋਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਕੀ ਗੱਲ ਬੀਬੀ, ਬਾਪੂ ਬਾਲੀਆਂ ਔਲੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰਦਾ, ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਇਹਨੂੰ? ਬਾਪੂ ਦੀ ਸੁਰਤ ਹਿੱਲੀ ਹੋਈ ਆ। ਸੁਰਤ ਵੀ ਟਿਕਾਣੇ ਆਜੂ ਬੀਬੀ, ਤੂੰ ਬਸ ਬਾਪੂ ਦਾ ਹੱਥ ਲਵਾ ਕੇ 125 ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਤੇ ਖੰਡ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਚ ਪਾ ਦੇ ਬੀਬੀ। ਕੀ ਗੱਲ, ਆਟਾ ਖੰਡ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡੀਪੂ ਖੋਲਿਆ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਲ ਪਵਾਉਣ ਆਇਆ ਸੀ। ਤੇਲ ਪਾ ਇਹਨੂੰ, ਇਹ ਫਸ ਕੇ ਚੱਲਦਾ। ਹੱਟਾ ਕੱਟਾ ਹੋ ਕੇ ਮੰਗਦੇ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਈ ਥੋੜੀ ਮੰਗਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਲਈ ਮੰਗਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਸ਼ਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਅੱਗੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਏਜੰਟ ਰੱਖਿਆ? ਓਏ ਕਿਉਂ ਸ਼ਨੀ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੋ? ਜਾਓ ਦੁਪਹਿਰ ਤੱਕ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਆਟੇ ਦੀ ਚੱਕੀ ਸੀ, ਜੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਚੱਕੀ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਹਿ ਨੀ ਸਕਦੇ। ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਮਗਰ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ। ਹਾਂ ਰੇਸ਼ਮ ਅੰਕਲ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਆਪਣਾ ਕੰਡਕਟਰ ਭੱਜ ਗਿਆ ਜੀ। ਹੈਂ, ਕੰਡਕਟਰ ਭੱਜ ਗਿਆ? ਹਾਂਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਈਲਟਸ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਕਢਾ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਆ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਾਸਤੇ। ਲੈ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਸ਼ਨੀ ਭਾਰੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਅੱਧਾ ਮੁਲਕ ਤੇਰੇ ਸ਼ਨੀ ਨੇ ਡਰਾਇਆ ਪਿਆ। ਹੈਲੋ ਅੰਕਲ ਜੀ। ਹਾਂ ਰੇਸ਼ਮ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ, ਅੱਡੇ ਜਾ ਕੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਬਿਠਾ, ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਕੁਛ ਹੀਲਾ। ਹੁਣ ਖੜੇ ਪੈਰ ਕੀ ਹੀਲਾ ਕਰੋਗੇ ਜੀ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪ ਹੀ ਆਜੋ ਝੋਲਾ ਚੱਕ ਕੇ। ਕੱਲ ਦੀ ਮੇਰੇ ਧਰਨ ਪਈ ਹੋਈ ਆ, ਮੈਥੋਂ ਬਾਹਲਾ ਟਾਈਮ ਖੜਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਅੰਕਲ ਜੀ, ਧਰਨ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁੱਧ ਕਰ ਚੱਕਣਾ? ਟਿਕਟਾਂ ਹੀ ਕੱਟਣੀਆਂ ਨੇ, ਕੱਟ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਕੁਛ। ਜੱਗੀ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਉਹ ਤਾਂ ਨਾਈ ਦੇ ਗਿਆ ਧਾਗਾ ਲਵਾਉਣ। ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਪਾਣੀ ਲਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੁਣਿਆ, ਆ ਤੂੰ ਨਵਾਂ ਹੀ ਜੰਮਿਆ ਜਿਹੜਾ ਧਾਗੇ ਲਵਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਉਹ ਦੱਸ ਕੀ ਕਰੇ ਹੈਂ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਆਪਦਾ ਮੂੰਹ ਮੱਥਾ ਵੀ ਤਾਂ ਸਵਾਰਨਾ ਹੋਇਆ ਨਾ। ਜਵਾਕ ਦੇ ਮਗਰ ਪਿਆ ਸਾਰਾ ਜੱਗ। ਵੀਰ ਉਦੋਂ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ? ਉਹ ਕਾਹਦਾ ਯਾਰ, ਮਾੜੀ ਕਿਸਮਤ, ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਉਦਣ ਸਾਡਾ ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ। ਐਡਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੱਡਾ ਪਿੰਡ ਆਪਣਾ। ਚੱਲ ਤੂੰ ਫੇਸ਼ੀਅਲ ਕਰ ਦੇ। ਹੁਣ ਕਾਹਦਾ ਕਰਨਾ, ਕੁੜੀ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਮੁੜ ਗਏ। ਤੂੰ ਬੜੇਵੇਂ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਪਾਲੀ ਨਾਈ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕੀ, ਓਏ ਪੱਪੂ ਸਾਡਾ ਜੱਗੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਥੇ? ਆਇਆ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਆ ਬੈਠਾ। ਓਏ ਆ ਕੀ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਹੈ? ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਮੱਥੇ ਲੱਗਣ ਲਈ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ। ਓਏ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਹਾਸਾ ਨਿਕਲਦਾ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਖੇਤਾਂ ਚ ਖੜ ਜਾ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਨੌਰ ਤਾਂ ਡਰਨਗੇ। ਉਹ ਡੈਡੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਮੇਰਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਬੱਸ ਨਾਲ ਚੱਲ, ਆਪਣਾ ਕੰਡਕਟਰ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਟਿਕਟਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਟਣੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ? ਨੌ ਕੱਟਣੇ ਆਉਂਦੇ ਆ? ਆਹੋ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਬੱਜਾ ਮੈਂ ਓਦਾਂ ਹੀ ਕੱਟੀ ਦੀਆਂ। ਓ ਪੱਪੂ ਮਾਰੋ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪੁੱਛਾ। ਲੋ ਵੀ ਬੀਬੀਓ ਭੈਣੋ, ਲੋ ਵੀ ਮਿੱਤਰੋ ਯਾਰੋ, ਨਿਗਾਹ ਦਾ ਸਵਾਲ ਆ, ਨਿਗਾਹ ਇੱਧਰ ਮਾਰੋ। ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਦੰਦ ਗਏ ਖਾਣ ਗਏ, ਅੱਖਾਂ ਗਈਆਂ ਜਾਣ ਗਿਆ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਟੀਵੀ ਤੇ ਬਿਗ ਬੋਸ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਕਪਿਲ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਰੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਰਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਚੈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ,
अपने फोन से फेसबुक देखते हो आलिया पड़ जा सनी लियाउंदी लुक देखते हो निगाह पाट जांदी है साडी दवाई ना फायदा जरूर होना निगाह साफ होनी अखां च नूर होना शीशी दा रेट आई 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपए अशरीका दे चक्कर च मैनूं फाहे लाया पिया मैं कनैक्टरी करन लई थोड़ा जम्मिया वीरे केड़े मापे अपने जमदे पुत नूं हाथ च लैके कहंदे तैनूं वड्डा होके कनैक्टर बनावांगे ਉਹ ਕੰਮ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸਭ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਓਏ ਮੇਰੇ ਸਟੈਂਡਰਡ ਦਾ ਕੰਮ ਥੋੜੀ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਸਟੈਂਡਰਡ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲੈ ਆ ਵੀ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲੈ ਚੱਲ ਤੁਰ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਥੱਲੇ ਉਤਰੋ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਸੰਜੀਵ ਪਲਟਾ ਜੀ ਇਹ ਬੱਸ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਹਸਪਤਾਲ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਉਤਰੋ ਬਾਈ ਜੀ ਦੋ ਬੂੰਦਾ ਪਵਾ ਕੇ ਤਾਂ ਵੇਖੋ ਉਹ ਮੈਥੋਂ ਤੂੰ ਨਾ ਪਵਾ ਲਈ ਸੁਰਮ ਚੂ ਥੱਲੇ ਉਤਰ ਚਲੋ ਬੱਚੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਹੀ ਬਣਾ ਚਲੋ ਜੀ ਚਲੋ ਵੀ ਚਲੋ ਟਿਕਟਾਂ ਦੱਸੋ ਬੜਾ ਬੜਾ ਟਿਕਟਾਂ ਬੋਲੋ ਟਿਕਟਾਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜੁਲਕਾਂ ਦੀ ਟਿਕਟ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਆ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਯਾਰ ਕੰਡਕਟਰ ਤੂੰ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਉਹ ਕੰਡਕਟਰ ਨਾ ਕਹੀ ਮੈਂ ਚੱਕ ਕੇ ਬਸੋਂ ਥੱਲੇ ਮਾਰੂੰਗਾ ਉਹ ਬੱਚੀ ਜੁਲਕਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਆ 10 ਰੁਪਏ ਲੈ ਲਾ ਚੱਲ 10 ਰੁਪਏ ਕੱਢ ਲੈ ਫੜ ਬਹੁਤ ਯਾਰ ਆਦੀ ਸੀ ਤੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਪਾਸ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਟੂ अपनी सवारी ले जियो बस हरियाणा च नहीं जांदी अगले अड्डे पे तर दियो देवीगढ़ वाले पे टिकटां लगन गईयां हां हां ले लियो कोई बात नहीं मैंने सारे पैसे उनके उल्टे दे दिए भाई ओ चल फिर बिठा जग्गी बिठा लिए चल भेज फिर राजो भाई सारे तौली करो आजा जेठी आओ जेठी आजा भाई ओ चलो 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 तौली कर ले भाई चेरी लेट पहुंचेगी तो फिर कैसे जाएंगे पार्क करने चलो चलो हेलो की दुनिया ते बस दे बथेरे पंजाबियां दी शान चलो चलो कहां हो जा भाई ओ पिछा हो जा कहां बेड़े च खड़ा है चल पिछे ओ बहुत हैं भी दूसरी बस में बिठा रहा सुना छोड़ भी रहन दे क्या ना रहन दे रे पीसे दे वे कोई फ्री ना चाल दे कोई फायदा है कि इस बात का ए राज्य परिवहन मारी इसी तीसी हो और हम बोलना भी ना ओ जग्गी सवारियां तो सारियां बैगी हुन मार सिटी चलिए लेट हो रहे सा नहीं तो बता देती भी फिकरा फिकड़ाला ने चल भी चल रे चाल भारी बड़ी बाबी ओए कर दिए तू रोक नहीं तो नीरा खोखा से वो खोखे नु एदे च असीं जरदा बीड़ियां बेचदे आं पकौड़े ले आई सुन ऊटनी से मुंह वाले यो इशारे किसने करे तू मैं थोनू कदों करे इशारे मैं बावली सू कि मारी आंखा फूट गई यो सिसा पीछे लेडीज ने इशारे करन खातिर लगा रखे है के ओ मैं ता कदे पास देन लगे ने इशारा नहीं कीता किसे नु चाहे कोई जिन्ने मर्जी हारन मारी जावे ओ मैं थोनू क्यों करूंगा इशारे इशारे तो तू करे था इब सीधी तरह बता दे इसने करे था कि मने करे था तावड़ी बोल चल ना तैनू करदा सी ना एनू मैं तो ओ पीछे खड़े जेड़ा ओनू करदा सी के इसने हां भाई ठीक सो के थम दोनों और नहीं नहीं है जी कोई गल नहीं है जी वो तो वही इशारे करी जांदा है वो कंडक्टर है नु टिकटा कटण वास्ते इशारे कर रहा मैं कंडक्टर नहीं नहीं जी मैं मालक हां जी बस दा वो तो साडा कनेक्टर भज गया सीगा जिनी देर फिर नवा कनेक्टर नहीं आउंदा उने देर फिर मेनू बस ते आना पैना जी ओ टिकटा कट कट दा 1 मिनट खड़ जा एक एक्सक्यूज मी 1 मिनट 1 मिनट लफड़ा कट दा चलाई चल तू टिकटा बोलो भी टिकटा हरियाणा चढ़ाने लगन गियां
ਉਹ ਚੰਗਾ ਤੂੰ ਚਲਾਈ ਚੱਲ ਯਾਰ ਮਣੇ ਚੱਪਲ ਤੇ ਭੀੜਨਾ ਇਸਨੇ ਹੁਣ ਇਦਾਂ ਹੀ ਕੁੱਟ ਖਾ ਕੇ ਹਟੂਗਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮਾਈਂਡ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਪਦਾ ਦੇਖਦਾ ਦੇਖਦਾ ਪਾਸ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਪਾਸ ਹੈ ਚੱਲ ਗਿਆ ਪਾਸ ਚੱਲ ਗਿਆ ਐ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਬੱਸ ਹਰਿਆਣੇ ਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨੀ ਜਦ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹੀ ਜਾਣਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੱਸ ਚਲਾ ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਦਾ ਚੱਲ ਗਈ ਚੱਲ ਗਿਆ ਆ ਵੀ ਟਿਕਟਾਂ ਬੋਲੋ ਟਿਕਟਾਂ ਬੜਾ ਬੜਾ ਓਏ ਓਏ ਸੀਟੀ ਮਾਰ ਬੁਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ ਰਹਿ ਜੋ ਲਟਕਾ ਰੱਖੀ ਸੀ ਇਸਨੇ ਬਜਾ ਲੇ ਸਟਾਪ ਆ ਗਿਆ ਮਾਰਾ ਆ ਵੀ ਗਿਆ ਓਹੋ ਰੈਟ ਪਾਛੇ ਠਸੜ ਗਿਆ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਚਲੋ ਅਮਨੀ ਰੋਕ ਲੈ ਹਾਂ ਚੱਲ ਚੱਲ ਅਵੀ ਰੋਡ ਜਗੀਰ ਪੂਨਾ ਰੇੜੀ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਉਤਰ ਗਈਆਂ ਪਰ ਚਿੱਟੀਆਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾਉਣੀ ਕਿਉਂ ਰਹਿਣੇ ਦੀ ਇਸ ਵਾਰੀ ਵੱਢ ਖਾਣ ਨੂੰ ਪੈਂਦੀ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਸਾਲਿਆ ਜਿਹਨੇ ਕੱਲੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਤੀ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵੇਚਤਾ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੋ ਗਈ ਇਹਦੀ ਬੜੇ ਲੱਖ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਦਸਲੇ ਸੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਟਿਕਟਾ ਕੱਢ ਤੂੰ ਤਮਾਨ ਆਯੋ ਪ੍ਰਮੋਖੀ ਅਸਮਿਨ ਕਲਿਸ਼ੇ ਵਰੁਣਮ ਸਾਂਗਮ ਸਾ ਪਰਿਵਾਰਮ ਸਾਯੁਧਮ ਸਾ ਸ਼ਕਤਿਕਮ ਆਵਾਹਯਾਮਿ ਸਥਾਪਯਾਮਿ ਸ਼ੋਡਸ਼ ਮਾਤ੍ਰਿਕਾਭਿਓ ਸਵਰਣਮ ਗੌਰੀ ਪਦਮਾਸ਼ਜੀ ਮੇਦਾ ਸਾਵਿਤ੍ਰੀ ਵਿਜਯਾ ਜਯਾ ਦੇਵਸੇਨਾ ਸਵਧਾ ਸਵਾਹਾ ਮਾਤਰੋ ਲੋਕ ਮਾਤਰਹ ਰਿਸ਼ਟਿ ਪੁਸ਼ਟਿ ਸਤਾ ਤੁਸ਼ਟਿ ਆਤਮਨਾ ਕੁਲ ਦੇਵਤਾ ਗਣੇਸ਼ੇ ਨਾਦਿਕਾ ਹੇਤਾ ਵ੍ਰਿਧੋ ਪੂਜਾ ਚ ਸ਼ੋਡਸ਼ ਜੀ ਸਤਨ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ ਉਹ ਮੰਨੇ ਕਰ ਦਿਆ ਪਿਤਰ ਦੋਸਤ ਥਾ ਭਾਈ ਚਿੱਲੇ ਸਿੰਘ ਯੂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਥਾ ਇਹ ਸਭ ਬਾਤ ਆ ਜਾਏਗੀ ਯੋ ਤੋ ਮਾਨੂ ਪੰਡਤ आज तो इतना जो बोल लिया जो उपाय कराया सब सही निकल से भाई हम तो बस विधि करा वैसे विधान तो उसके हाथ में से जो ऊपर बैठे से बलि करेंगे राम चिंता न करें जब बेटी सुखी ना हो तो बाप की चिंता तो चिता में ही खत्म हो या करे अरे किसी बात करे से जिले भाई संभाल तने तो बेरा है अपनी बेटी सर रखा राम ने ईसा दुख दे दिया हम बात भी ना सके अरे मन ने तो कही थी और जोर दे के कही थी कि कुंडली मिला के ब्याह कर उस वक्त तो मानिया नहीं यार मानू सुनू सारी मानू सुनू थारा भी दोस्ती सुनू और बेटी का भी छोड़ भाई जो हो गया सो हो गया संभाल अब राम साहब बली कर दे अपनी बेटी सल्ला ना भी कोई अच्छा सा गड़दला दे तो सुखी हो जाऊं सल्ला की कुंडली देखी मन ने अरे बृहस्पति सप्तम में से भाई जिले राम ने चाया तो इस्ता घरा चल के आवेगा हाँ साची पंडित साची ਗੁਰਮੀਤ ਗੁਰਮੀਤ ਆ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਚੌਕੀਦਾਰ ਰੱਖਿਆ ਕੀ ਪਤਾ ਰੱਖ ਲਿਆ ਹੋਵੇ
ना आत्मा लेके चल पड़ी, आराम से बैठ के खा रहे। ओमनी तू फोन रख, सारा बैलेंस चूसगी। बाबूजी दस दस के छुट्टे दो ना, कई बार ऑटो रिक्शा पकड़ना पड़े। कितने दे दियो? सारे दे दो। चलो बाबूजी फिर तो ले। सुनो सांझ ने जल्दी उल्टी आ जाया कर, दिन भी छोटे हो गए और जमाना भी ईसा ही से। बाबूजी जमाना तो ईसा ही था, ईसा ही से और ईसा ही रहेगा। और आपकी सरला भी ईसी थी, ईसी से और ईसी रहेगी। बाबूजी चालू बाबूजी। ए राम जी बाबू, यू आजकल के बालक। फिर देर करा दी तन्ने। अरे इब तो चल मेरी माँ, मेरी ओमनी। ओमती नाम से मेरा, बोले तो ढंग सुकर। मने तो यही सूत्रा लागे, ओमनी मेरी ओमनी। राम राम दाऊ। यो बता तू करे क्या करे सारी रात? मन देख मैं तो रात ने अपनी सगड़ी तैयारी करके सो, तू भी अपनी तैयारी करके सो। भाई तू तो एंडी छोरी से। ओमती ए सुनियो तो, इब के रे की बात होगी चाची, तू भी चल लेगी के? रे नहीं, इसने देख गरा टिफिन भूल आई है। भूल आई? तड़के तड़क बाजना पड़ गया रे इंडी छोरी से। ना तो छोड़ लेक्चर मत देवे, ला दे इब। यो आई चाची ध्यान तो दियो, पावड़ी की पावड़ी रहेंगी दोनों। मेरा ना लगा के लाओगी ला भी। गुरमीत मैनू भी पा दे रोटी। पौनी है? शाबाश जगी पुत, बस इतना ही दो दिन कढ़ा दे, इन्हें कोई मुंडा भी लभ लेंगे। हाँ हाँ छेती लभो, मेरे तो भी बड़ा टाइम नहीं होना काम। क्यों गां तू तहसीलदार लगना? रूट का टाइम हो पे, मैं चलना। ओए खड़ जा, मैं भी नाल ही जाना। इतने जंगीरों तो धरन निकली नहीं, शहर जाके कटानी पैनी है। ओए तू रोटी पा जा जल्दी। मार लिया शरीकां दे लाने ने। ओए थोड़ा बेड़ा बह जे, थोनू शर्म नहीं आती साडे ते टूने टोटके करदे हो? आ थोड़े ते टूना नहीं कीता वीर जी, आ ते इक पंडित ने शिंदी दा टेवा देख के कहा वे भाई कां नू मिठी रोटी पाया करो, शिंदी दा ब्याह बाहर दी कुड़ी नाल होजू। बेटा मू थोड़े कावां दे सिर ते विजे लवाउण वाले हो, जिन्ना टाइम पंडतां नू दित्ता इन्ना टाइम अपने मुंडे नू दित्ता हुंदा तां हुण नू अपने पैरे ते ना खड़ा हो जांदा। ओ ताया ओ वीजा की चीज आ, ओ मैं पा पा चूरी कावां नू वाइट हाउस वाले शिंदी शिंदी करन ला देणे आ। नाले अमरीका वाला ट्रंप नी जे घरे आके पीआर ना दे के गया ना ता गल करी। हाँ। शेख चिली मम्मी आओ देख चीना का। ले फड़ पुत रोटी पा फेर। ओए डंगरा चीने कबूतर हुंदे आ का नी? ताया मैं तेनू क्या चीना, तू मेथों किते अपने जूंडे ना पटवाली। ओ साले पंडित ने का नू पाउण नू क्या सी, ताए नू पाउण नू क्या सी? ताया का नू ते फिर ताया का। ओ ताया जिन्ना तू बोलदा ना तू का तो घट नी, सगों का ते फिर भी चुप कर जांदे आ, तू ते चुप ही नहीं करदा। नाले मम्मी जे कल नू का ना ना मिले आ ताए नू चूरी पुछ ली। बस ताया इन्ना दस दे तैं गुड़ वाली खानी है कि शक्कर वाली? दर फिटे मुंह थोड़े सारे टब्बर दे। भाई वीर जी वैसे मखौल वाली गल नहीं, पंडित है बहुत जानी जान, मैं तो आना तुसी भी जाके मिल के आओ। भाई शायद अपने जग्गी दे ब्याह दा कोई जगाड़ लग जे, एक कई बारी ना लगन लुगन बन्या हुंदा। ओए तुसी फिरी जाओ पंडतां दे चक्करां च, मैनू लोड़ नहीं। नाले एक गल कन्न खोल के सुन लो शरीको, थोड़िया अखा हड्डियां रह जाणगियां जदों मैं अपने पुतली चन्न वर्गी नूं लैके आया। ओ चलो चंगी गल ताया, ओ घट्टो घट पिंड दियां जनानियां करवा चौथ वाले दिन तेरी चानरगी नूं नूं वेख के पानी दा घुट ते पी लिया करनगियां। ओए लाणता, ओए तेरी जम्मन वाली दे लाणता। लै ताया बुढ़ियां वालियां गालां ते बड़ियां कढ़दा तू, हुण तू मामा भैणां दियां सुननियां। लै कोई आप दे टब्बर नूं भी गालां कढ़दा हुंदा साला चिबड़ जिहा। ओ तू आ जा, बथेरा हो गया। जग्गी किथे आ? ओ तां कदों दा निकल गया बस लै के, ओनूं 5 मिंट नाल नेरी आउंदी सी। कहिंदा सी कि तू सवारियां चक्कणियां, आके डैडी नूं डीकदा रहा तां सवारियां किसे होर बस चढ़ जांगी। ओए मैं अपनी धरन कटाउणी सी। वे किधर नहीं पकदी तेरी धरन? दस मां जम्मिया ऐ केड़ी रतनी, लखां विच्चों इक तेरा सोना पुतनी, लखां विच्चों इक तेरा सोना पुतनी। दस मां जम्मिया ऐ केड़ी रतनी, लखां विच्चों इक तेरा सोना पुतनी। चलो भी चलो छन्ने वाले उतरो। आ जाओ छेती, चलो भी चलो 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 छेती छेती, चलो भी चलो चलो जगीर वाले देवीगढ़ वाले, आ जाओ बाबे देख के जरा।
आ पीछे लंग जा पीछे। आज तो मैंने बाल का टेस्ट धर रखा से, मैं तो कल धरूंगी। बावली ट्रांसपोर्ट चेती चाह पी लै कि गहाले एडे तू अपनी सवारी कोई होर ही ना चक ले। की होया तेनू? पहला तो बस दे ना तू भी खान पैंदा सी, आज अपना खान पीन भी भुलिया फिरदा। ओ जे दो सवारियां बद चक लांगे अपना फायदा ही है। रुक जा, दो मिनट चाह तत्ती बहुत है। फूक मार के पी लै इनू। ओ ड्राइवरां दी तां पहले ही फूकां निकलियां पईयां हुंदियां गड्डी चला चला के, रेंदी खुंदी साले मालक कट दिंदे। ओ चला आ जा हुण। लै चल सली, तेरियां दो सवारियां ना चक ले। आ जा आ जा। मैं अपनी बस आती ना देखूं, अपनी बस तो रोज ही लेट आवे। चलो तू बनावेगी। उठनी के मुंह वाले कनेक्टर चढ़ा नहीं तेने बस चला मुड़गाना बनाया कर। मान ले तो ना घनी शरारत करे क्लास में, नहीं तो मैं कौन बनूं? अरे सरला वादिक कालाली बावली ट्रांसपोर्ट देखी पीछे, साले ने प्यो दी बासी समझ रखी है, समझूगा कि है ही प्यो दी। देख तू वापस क्यों करा रही है? सरला डांगी नाम से मारा, जे आज कोई बदतमीजी करी ना डांग मार के सिस्सा तोड़ दूंगी। आ गया यो तुम ना देखे उधर। आज तुसी इत्थे खड़े हो, की गल जाना नी? ना भाई, थारी बस माने सूट ना करे। क्यों की हो गया? तो हरियाणा वाली पकड़ेंगे। लैसी भी हरियाणा जाने है जी, उत्ते तेल सस्ता डीजल है। आ जाओ जो बैठो, तुसी छड़ दंगे सी। थारी बस में मारा पास ना चलता, और थारा वो ऊंटनी से मुंह वाला ड्राइवर। ले पास तो थोड़ा कल भी चले सी ते आज भी चलूगा। बाकी रही ड्राइवर दी गल, जज थोनू कुछ बोलिया ना मैं सड़े दंद तोड़ दूंगा। आ जाओ तुसी आओ। सॉरी बजाउनी पैंदी है ना। सीट तो कौन सी सर? सर चलो उठो, लेडी सीट पे बैठना। मैं लेडी जी हूँ। ओ सॉरी सॉरी बहन जी। ओ चलो चलो उठो, लेडी सीट है। कितने लिखे पुराना मॉडल इतने लिखा सी, मिट गया। चलो उठो चलो उठो चलो चलो। चुपड़ जो हा आज पलका ते बिठावा बीवा तैनू जाबिर सीट ते बैठा नी। चलो उठे तो स्टाफ की सीट है, चल चल पीछे जाके बैठ। स्टाफ की सीट है कि मैं दस जाकदा। और तेरी खातिर चिट्टे वेले उंज फुर्सत ना पल दी है, ए मित्रा दी लारी बीवा तेरे करके चल दी है, ए मित्रा दी लारी बीवा। तुसी ऐसे कॉलेज पढ़ते हो? स्कूल से और वो भी पांचवी तक, और पांचवी की तो मैं लागू को नहीं। ओ प्रिंसिपल होंगे फिर इतने? टीचर। ओ, ओ टीचर तो वैसे मौज ही होंगी है जी, प्रिंसिपल ने तो गाली पैदा रहा जी। बहुत वधिया गल है जी। तुसी फिर डेली बस ही आने होंगे? यो बस पास जहाज पे तो चाले को नहीं। मेरे भी दिमाग च निकल गया भी थोड़े को बस पास है। ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੂਲ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਹੈ? ਉਹ ਤੂੰ ਜਵਾਕ ਪੜਾਉਣੇ ਉੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਦਾ। ਚੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟਿਕਟ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੱਟਣੀ ਨਹੀਂ, ਬਾਕੀ ਦੀ ਤਾਂ ਕੱਟ ਦੇ, ਮਾਰੀ ਜਾਣਾ ਬੈਠਾ ਗੱਲਾਂ। ਚਲੋ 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 ਜੁਲਕਾ ਵਾਲੇ, ਚਲੋ ਚਲੋ ਚਲੋ। ਕਿਉਂ ਦੇਤੀ ਨਾ ਚਕਾਵੀ? ਸਿਆਣਾ ਤੂੰ ਮੁੰਡਾ ਸੀ। ਚਲੋ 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 ਦੇਵੀਗੜ੍ਹ, ਦੇਵੀਗੜ੍ਹ ਵਾਲੇ, ਦੇਵੀਗੜ੍ਹ ਜਗੀਰ। ਚੱਲ ਵੀ ਚੱਲ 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 ਚੱਲ। सिद्धे ले ली की? सिद्धे ले ला। वो अगे हरियाणा है। फिर क्यों गया?
ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਚ ਹੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਚ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਨਿਕਲਿਆ, ਕਿਤੇ ਉਧਰ ਨੂੰ ਪਾ ਦੀ ਕਿਸੇ ਦਿਨ। ਉਹ ਪਰਮਿਟ ਹੈ ਨੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਬਾਉਂਡ ਨਾ ਕਰਵਾ ਦੀ ਗੱਡੀ। ਉਹ ਤੂੰ ਘਬਰਾ ਨਾ, 5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜੇ ਆਉਣਾ। ਇੰਨਾ ਕੁ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਉਹੀ ਰਾਹ ਭਟਕ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਰਾਹ ਭਟਕਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਭਟਕਿਆ ਉਹ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਦੇ। ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਦੱਬੀ, ਚੱਲ ਮੈਂ ਹੈਗਾ। ਆਹੋ ਤੂੰ ਹੈਗਾ ਵੱਡਾ ਡੀਟੀਓ। ਆਹ ਕਾਕਾ ਬਸ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਣੀ। ਸੜਕ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਆ, ਉੱਤੋਂ ਘੁਮਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਬਹਿਜੋ ਬਹਿਜੋ, ਸੜਕ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਲਾ, ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਜਰ ਕਲੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣਾ। ਉਹ ਦੱਸ, 2 ਮਿੰਟ ਬਹਿਜੋ ਯਾਰ, ਬਹਿਜੋ ਬਹਿਜੋ ਬਹਿਜੋ। ਜਿਸ ਘਰਾਂ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਹੁੰਦੀ ਉਸੇ ਵੱਲ ਦੀ ਏ, ਏ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਲਾਰੀ ਬੀਬਾ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੀ ਏ, ਏ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਲਾਰੀ ਬੀਬਾ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੀ ਏ। ਜਿਸ ਘਰਾਂ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਇੱਥੇ ਉਤਰਨਾ ਜੀ। ਰੋਕ ਦੇ ਰੋਕ ਦੇ, ਬਸ ਰੋਕ ਲੈ ਹੁਣ, ਚੱਲ ਚੱਲ ਬੈਕ ਕਰ ਲੈ, ਬੈਕ ਕਰ ਲੈ। ਦੀ ਲਾਰੀ ਬੀਬਾ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੀ ਏ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਵੋ ਆਪ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਥੇ ਨਾ ਕਿ ਸਕੂਲ ਕੀ ਸਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸਕੂਲ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਸਾ ਹੈ, ਆਪ ਬਿਡਾਲ ਦੋ ਆਪਣੇ ਬਾਲਕਾਂ ਨੇ, ਯੋ ਸਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਬੜੇ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਓ, ਘਰ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਘਰ ਵਾਲੀ ਕਿੱਥੇ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਹਲੇ ਵਿਆਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੋ ਆਪ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਾ? ਉਹ ਬਸ ਜੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਰਜੇ ਮੈਂ ਚਾਹੇ ਜੇ ਰੁੱਝੇ, ਕਦੋਂ ਵਿਆਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਕਦੋਂ ਲੰਘ ਗਿਆ, ਵੈਸੇ ਲੰਘਿਆ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਲਾਈਫ ਬਿਗਿਨਸ ਐਟ 40, ਅਸਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ 40 ਕੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਪਰ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਬਾਤ, ਜੋ ਕਿਸਮਤ ਮੈਂ ਲਿਖੀ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੀ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਜੀ। ਓ ਜੱਗੀ, ਓ ਜੱਗੀ, ਓ ਆ ਜਾ ਹੁਣ, ਓ ਖੜ ਜਾ ਹੁਣ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਜ਼ਲ ਤਾਂ ਪੈਣਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸਵੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ? 8 ਵਜੇ। ਅਰੇ ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, 8 ਵਜੇ ਨਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੱਕ ਲਾਂਗੇ, ਨਾਲੇ ਬੱਸ 'ਚ ਡੀਜ਼ਲ ਪਵਾ ਲਾਂਗੇ। ਰਾਮ ਰਾਮ ਜੀ। ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜੀ। ਚੰਗਾ ਫਿਰ, ਅਗਲੀ ਬੱਸ ਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ। ਅੱਗੋਂ ਲਿਬੜੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਚੱਕ ਲੈਣੀਆਂ ਬੱਸ ਅੱਡੇ ਤੋਂ, ਆਪ ਇੱਥੇ ਲੱਗਿਆ ਮਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ। ਯਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ, ਕਾਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਮੁੰਡਾ ਕੰਡਕਟਰ ਰੱਖਣਾ ਐਵੇਂ ਕੁੰਡੀਆਂ ਲਾਊ? ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਹੋਊ ਜਿਹੜੇ ਨਿੱਤ ਤੈਨੂੰ ਵਿਹਲੜ ਵਿਹਲੜ ਦੱਸਦੇ ਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਬਸ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ, ਤੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਮਨ ਲਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ, ਰੱਬ ਨੇ ਸੁੱਖ ਚਾਹਿਆ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਬੱਸ ਹੋਰ ਪਾ ਲਾਂਗੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਹਾਂ ਸੱਚ, ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈ, ਮੈਂ ਧਰਨ ਕਢਾਉਣੀ ਆ, ਅੱਜ ਵੀ ਛੱਡ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਓਏ ਕੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਦੋ ਦਿਨ ਬੱਸ ਨਾਲ ਕੀ ਜਾਇਆ ਆ, ਬੋਂਦਲੇ ਹੀ ਫਿਰਦਾ। ਚੱਲ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਪੈ ਜਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਵੀ ਪੈ ਜਾ। ਭੁੱਖੇ ਡੈਡ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਸਵੇਰ ਦਾ ਰੋਟੀ ਟੋਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਨੀ। ਆਏ ਕਰ, ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਦੀ ਧੁਨੀ ਨਾਲ ਵੀ ਬੰਦ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਫੇਰ ਵੀ ਚੈਨ ਨੀ ਆਉਣੀ। ਆਹੋ, ਭੁੱਖਾ ਮਾਰ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ। ਲੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾ ਰੋਟੀ। ਉਹ ਜੱਗੀ ਜਲਦੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਕਿਹਨੂੰ ਵਾਜਾ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਉਹ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਦਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ? ਹੈਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਸਵਾਰੀਆਂ ਚੱਕਣੀਆਂ। ਅਕੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਜੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੱਸ ਚੜ ਗਿਆ ਤਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਆਪਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਓਹੋ, ਲੈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਵੀ ਮੱਚ ਗਈ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਚੱਲ ਚੱਲ, ਲੈ ਲੈ ਇਹਨੂੰ, ਲੈ ਲੈ। ਤੂੰ ਮਰਵਾਏਗਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ? ਉਹ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭਾਬੀ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਆਊਂਗਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਭਾਬੀ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਊਂਗਾ। ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਨਾ ਆਪੇ ਸਾਂਭ ਲੂੰਗਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਵੀ ਚੱਲ। ਕੀ ਕੀ ਸਾਂਭੇਗਾ ਤੂੰ? ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ, ਦੂਜਾ ਸਟੇਟ ਦਾ ਮਾਮਲਾ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਕਦ ਤੱਕ ਚੱਲੋਗੇ? ਘਾਟ ਤੇ ਘਾਟ 15 ਮਿੰਟ 20 ਮਿੰਟ ਵੀ ਲਾ ਸਕੇ ਹੈ। ਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਣਾ ਲੇਗਾ ਦੁਲਹਨ, ਇਸਨੇ ਦਿਗਾ ਲੈਣਾ ਗਾਡੀ ਨੇ। ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਦੋ ਚਾਹ ਬਣਾਈਏ ਭਾਈ ਜੀ। ਲਿਆ ਜੀ। ਠੰਡ ਹੋ ਗਈ ਆਸਤ ਭਾਈ? ਯਾਰ ਬੈਠ ਕੇ ਤਾਂ ਆਰਾਮ ਤੇ ਚਾਹ ਵੀ ਕੋਈ ਪੀਣ ਦੇਵੇ ਸਵਾਰੀ। ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਹੋ ਲਿਆ ਆਪਣਾ, ਰਾ ਕੀ ਸਾ ਟਾਈਮ ਹੋਵੇ ਥਾ ਯਾਰ।
अगली बस एक घंटे में आओगी। हाँ। और तो बैठ के आराम से चाय पी ले। मोड़ना छेती मोड़ना बाप सा। मोड़ना मोड़ना। बेरा नहीं उठावे कंडक्टर कितनी देर में आवेंगे। आज भी लेट कराते दिखे। अपनी बस आ गई, आ जाओ। चल चल ना सरला। चलो मम्मी। हाँ चल। आ जाओ आ जाओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। टोटो लेडी सीट है इत्थे बैठो। आ जाओ। अरे यू बस कौन सी है? सारी सवारी ले गया यार। चल चल खिंचते खिंचते हूँ खिंचते। अरे भाई रुक ले। अरे ओ कमाल कर दी बता। ओ सॉरी जी, अज असी थोड़ा लेट हो गए। आज तो बढ़िया हो गया, आप आ गए। ओ दूसरी बस वाले तो चाय पानी में ही लगे रहे। मारा तो रोज झगड़ा हो गया उनते। कमाल कर दे तुसी, दूसरी बस जाने क्यों है? ए थोड़ी अपनी बस है, ए च जाया करो। नाले डीजल पाउण तां आउणा ही हुंदा है। कल तो 5 मिनट पहला आ जाया करांगे। नहीं नहीं, कल तो हमने जाना को नहीं। कल जाना नहीं क्यों? निकल गांव में बाला सुंदरी माता का जागरण से। यो देखो पर्चियां लेके घूम रही हूं। ओ जागरण मंडली वालों ने ड्यूटी लगा रखी से फंड इकट्ठा करने की। ओ अच्छा अच्छा जी। सरला एक काम कर। हाँ? सबसे पहले तो इसकी पर्ची काट ले। आप कटा लोगे पर्ची? हाँ हाँ, पूछने की लोड़ा काट दो। चलो ठीक है, फिर बताओ 11 की काटूं कि 21 की काट दूं? पूरे 100 की काट दो। हैं? दिल बड़ा सा है आपका। जय माता दी। जय माता दी। जय माता दी। ला मैं एक और कम कहना। मैं कहना तुझे कितने मत्था मार दे फिरोंगे। सारियां पर्चियां मैनू फड़ाओ, मैं आप कटा दूंगा। हाँ? आप? हाँ मैं कटा दूं। ठीक है जी, फिर यो मारा नंबर से पर्चियों के पीछे, आप ही कटा देना। ठीक है सरला जी। पास रट लिया दिखे। बस नाम ही इतना प्यारा जी। रोको भी बस रोका। चलो अम्मी आओ जाओ। राम नाल रुक कर। राम नाल ठीक है जी। ठीक है जी, पर्चे कट जाएंगे, फिक्र ना करो तुसी। ठीक है जी। ठीक है जी, कटा दिया। जय माता दी। चलो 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 चलो। चल चल चल। आ ले फट पर्ची, 50 रुपए कट। जय माता दी। ओए केड़ा चलान कटी जांदा मेरा? ओ तेरी भाभी दे जगराते दीयां पर्चियां ने, मेरी ड्यूटी लगी है कटण दी। गड्डी पूरी लाइन ते है। बस तेरी रूट ते नहीं, गड्डी सौ लाइन ते होनी है। नाले बस छड़ के कित्थे कटाउंदा फिरेगा पर्चियां तू? बस छड़ के कौन कहदा कटाऊगा तेनू? आ देख मैं हुणी करदा नाल ते तू 50 रुपए लेने आ फट पर्ची। आ ले 50 रुपए लेने ते तू। हां जी कित्थे जाना? कित्थे जाना? झुलका झुलका। आ लो ए। आ लो जय माता दी। 15, 16, 17, 18, 1900 अपनी बस चादन नालों वध तां पुलिस चढ़ी रहिंदी है। सवारियां दसो कित्थे बिठावां? नहीं मुफ्त खोरियां नूं साडी बस ही लभदी है चढ़न नूं। होर की, अपनी बस नूं तां माता दा माल ही समझ रखे इन्हां ने। तू कल मैनूं नाल लैके जाई अपने, मैं करदा उन्हां नाल गल, नाले मैं अपनी धरन कढाया। लिया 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 लिया। आंदे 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 आंदे। चल चल आंदे आंदे आंदे। चल बस वो ठीक है क्या करा? ठीक है ठीक है। ओ किन्ने दा पाना? 1500 दा कर दे। ठीक है, ऐ करी पर्ची 2500 दी कट दी।
ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਬੱਸ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕੁੰਡੀਆਂ ਗੰਡੀਆਂ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਟੈਕਸ ਟੁਕਸ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਟੈਕਸ ਦਾ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ, ਕੁੜੀ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੈ। ਆਹੋ ਬਥੇਰੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਰ ਫੇਲ ਹੋਏ ਕੁੜੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ। ਉਹ ਤੂੰ ਆਪਦਾ ਕੰਮ ਕਰ। ਉਹ ਰੇਸ਼ਮ ਐਂ ਕਰੀ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈ ਕੇ ਘਰੇ ਆ ਜੀ, ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਜਾਣਾ ਆਪਾਂ। ਉਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਕੰਮਾਂ ਦਾ 1600, 1610, 1620 ਤੇ ਉੱਪਰ 3 ਰੁਪਈਏ। ਅੱਜ ਤੇ ਬੱਸ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਘੱਟ ਗਈ। ਚੱਗੀ ਦੱਸ ਦੱਸ ਸੀ ਵੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਬੱਸ 'ਚ। ਜੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬੱਸ 'ਚ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਥਾਣੇ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ? ਕੱਲ੍ਹ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦਾ। ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ? ਐਵੇਂ ਨਾ 24 ਘੰਟੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰੀ ਜਾਇਆ ਕਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਤੇ, ਭਗਤ ਬੰਦਾ ਹੈ। अरे वाह, तने तो सारी पर्चियां कटा दी। ले ये तो कटानी सी क्या, बल्कि जे तुसी पढ़ारे लिए पर्चियां भी सारी मेनू देने ने, वो भी दे दो, सारी कटा दूंगा। मैं ये पर्चियां आरपी से जमा करा कर आई। सरला जी ठीक सर, बस मैं जमा करा कर आई। सरला जी कुछ कहना है? ओ आजा यार, आजा थक गया। माता का मोर है, माता का मोर कभी नहीं सच्चा। नाच नाच नाच। तुहानू पता है अज मैं जगराते ते क्यों आया? पर्चियां अरबी से देन खातर? ना ना, तो फिर किस खातर? शेर आया भैया का, शेर आया शेर आया भैया का, शेर आया शेर आया। लो इधर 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 देखना, शेर ने आके भगड़ा पा। मैं नहीं पता, मैं घर जाना। ओ शेर दे थले तेरे आगे कोई। मैं अज इत जगराते ते एक मुराद मंगना आया। यो तो घना बढ़िया विचार से, और सही मौका से। बाला सुंदरी माता के जागरण में मांगी हुई सारी मुरादें पूरी हो, थारी भी पूरी हो जागी। पर यो तो बता, तने मांगा के? तेनू। Oh, my God.
घरे बैठे करो ओ मुंडा मास्टर चल चले टाकी लागे चलो चल भी चल पहले लेट आप चलो टिकट वाले बोलो भी टिकट वाले छेती छेती बोलो टिकट तो बिना ना कोई दुदन दियो दुदन दुदन एक जय माता दी हां जी तुसी बोलो ये तो इन्हें मेनू जगराते दी पर्ची देती है जबकि टिकट देनी चाहिए सी इनू ए टिकट टुकट नहीं देंदा जी ए ता सारेया नू जगराते दीयां पर्चियां देंदा जय माता दी टिकटा टिकटा भाई भाई साहब ए ता जगराते दी पर्ची देती मैं ता टिकट चाहिदी है एनु ही टिकट समझो भक्तो चिंता नहीं करनी बस बैठे रहो ला के आवांगे जय माता ओ आ की मतलब है दस कमाल दी गल है बस ते टिकट नहीं देंदा मैंने तो पहले ही पता था कि वो तने पसंद करे चुप करो अम्मी बेकार की बात करे से ना एक बात बता रोजरी सगले के हरियाणा में पड़े रे हरियाणा में तो डीजल पंजाब ते महंगा से ओमनी जिस गली जाना नहीं उसकी राह क्यों पूछा क्यों तू के 16 साल की से जो उस गली जाना नहीं तने तो बेरा है ना हमारे घर का बाऊजी का फिर भी इसी बात करे ओ जग्गी कुत्ते खानी किन्ने के दिन चलनी है पंजाब दी तो फिर टप्पण लगे हुण तो तू दबी चल बस मरवाएगा तू ओ बागा बॉर्डर थोड़ी टप्पण लगे तू खिची चल मेरे प्यो दी बस है जिधर मर्जी पाइए जे बाली काली थले छाल मार आज फिर हरियाणे नु पाली ओ खड़ जो किधर नहीं 10 मिनट रहो तू चला तू भी चल बैठ जाओ 10 मिनट ओ छड़ के जाऊंगे तू अपनी बता तेरे मन में उसके लिए कुछ ना है नहीं जो तू उसे पसंद नहीं करती होती ना तो वहां देख दूसरी बस खड़ी है तू कब की उसमें जाके बैठ गई होती करी से ना उसका इंतजार बोल बोल चल चल साहब जी वाह बस इबे लिखड़ी है ओ कंपनी आया आ के मैं कंबल दी बुक्कल मारी बैठा लेडी सीट ते चढ़ दो चल ओ खड़े चल तू मैं तो खड़े नहीं जाता मेरे धरन पइया एक ता घर बाहर सानू धरन ने तंग कर रखे जा जाके इंजन ते बैठ जा कपड़े सेक नाल निकल दे चल उठ चल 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 उठ बैठ बैठ उठ जाके चल पैर ना धरी इंजन ते बैठो साडा भी ऐसे ढीठा नाल रोज वाह पैंदा है तो बोल दे बोल दियो जागरण में आने के लिए थैंक्स वो तो आने सीखा जी अरे आप भी मोर बना घने सूत्र लागो थे भंडारे में भी जरूर आना हाँ हाँ देखो थोड़ी कम लग गया देखो पर्चियां आप टिकटले बोलो टिकटले देवीगढ़ है देवीगढ़ बीर पे जय माता दी इन्हें माता दे चक्कर च अपना पिता मरवा लेना कि नहीं बुजुर्गो हाँ भी बुकला कितने जाना है एक झलका 20 रुपए जय माता दी हाँ भाई मैं झलका दी टिकट मंगी है नैना देवी दी नहीं भगता इन्हू झलका दी टिकट ही समझ नाले जेड़ा पुन साडी बस च मिलदा ना होर किसे बस च नहीं मिलदा बैठा आराम नाल
ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਬੈਠੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਾ ਦੀ ਸੰਗਤਾਂ ਬਿਠਾਈ ਫਿਰਦਾ, ਸੰਗਤਾਂ ਬਿਠਾਈ ਫਿਰਦਾ ਬੱਸ ਦੀ ਕਿਸ਼ਤ ਕਿਉਂ ਸਿਰ ਪੇ ਚੜਨ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਘਣਾ ਜ਼ੋਰ ਸਕੇ ਰਹਿ, ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਗੀ। ਇਹ ਤੂੰ ਇਸਨੇ ਹੱਥ ਲਗਾ ਕੇ ਦਿਖਾ, ਫਿਰ ਦੇਖ ਮਾਰੇ ਝਟਕੇ। ਬੜਾ ਹੇਜ ਮਾਰਦਾ ਤੂੰ, ਉਹਦੀ ਤੀਵੀਂ ਲੱਗਦੀ ਆ। ਲਾਗੂ ਸੂ, ਕੀ ਬੋਲ, ਕੀ ਕਰੇਗਾ? ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ, ਰੇ ਡੈਡੀ, ਡੈਡੀ ਪੀਟ ਲੋ ਫਿਰ। ਚੱਕੀ ਕੀ ਜਲੇਬੀ ਬਣ ਗਈ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਬਾਰਡਰ ਕਿਉਂ ਟੱਪੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਵੱਡਾ ਮਿਰਜ਼ਾ, ਕਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਪਰਮਿਟ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ? ਹੋਏ ਜੇ ਮੇਰੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਬੱਸ ਇੱਥੇ ਬੌਂਡ ਹੋ ਗਈ ਫੇਰ। ਕੱਲ ਕੀ ਨੇ ਦੇਖੀ, ਅੱਜ ਹੀ ਹੋਈ ਸਮਝੋ, ਪੰਗਾ ਤਾਂ ਪੈ ਗਿਆ। ਆਓ ਆਉਂਦੇ ਆ ਫੁੱਫੜ। ਉਹ ਥੋੜਾ ਡੀਡੀਓ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਾਗਜ਼ ਚੱਕਰਾ, ਚੱਲ। ਮਾਲਕ ਅੰਦਰੀ ਨੇ ਜੀ, ਆਪੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਬੱਸ ਕਾ ਮਾਲਕ ਕੌਣ ਸਰ? ਯੋ ਸਰ। ਚੱਲ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾ, ਚੱਲ ਆ ਜਾ, ਜਲਦੀ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾ। ਹੁਣ ਬਣੂ ਇਹ ਬੰਦਾ, ਆਤੀ ਚੱਕੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹਨੇ। ਜਨਾਬ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਬੱਸ ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਰੇ ਲਾਲ ਬੱਤੀ ਨਹੀਂ ਤੋੜੀ ਤੈਨੇ, ਜੋ ਤੈਨੇ ਮਾਫ ਕਰਦੇ ਆ। ਹੌਲੀ ਵੀਰੇ ਹੌਲੀ। ਉਹ ਡੈਡੀ ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾਂਦੀ ਬੱਸ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰਵਾ ਨਾ ਲਿਓ। ਹਲੋ ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਪੀਓ। ਹਲੋ ਗਲਾਸ ਨੀਚੇ ਰੱਖ, ਮਾਰਾ ਹਰਿਆਣਾ ਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਕਰੋ ਔਰ ਮਾਰਾ ਪਾਣੀ ਪੀਓਗੇ। ਸੋਰੀ ਜਨਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਕਮ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਥਾਣੇ ਚ ਮੈਂ ਮੱਛੀ ਪੰਪ ਲਵਾ ਦੂੰ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਬੱਸ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਬੱਸ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟੇਗੀ ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਬੱਸ ਤੋਂ ਬਾਉਂਡ ਹੋ ਗਈ। ਡੈਡੀ ਕੋਈ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਲੱਭੋ ਯਾਰ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੜੇ ਪੈਰ ਕੀਤੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਲੱਭਾ? ਦੇਖੋ ਕੋਈ ਛਿੰਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਅਫਸਰਾਂ ਨਾਲ ਖਾਸੀ ਜਾਣ ਪਛਾਣ। ਫਿਰ ਫੋਨ ਬਣਾਓ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸਰ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ। ਰਾਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਜਨਾਬ 10,000 ਰੁਪਏ ਫਾਈਨ ਭਰਵਾ ਕੇ ਛੋੜ ਦੇ ਇਨਕੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਬੱਸ ਹਰਿਆਣਾ ਚ ਡੀਟੀਓ ਸਟਾਫ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਫੜ ਲਈ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਥਾਣੇ ਚ। ਤੇਰੀ ਹੈ ਕੋਈ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਇੱਥੇ? ਉਤਾਇਆ ਗੱਲ ਕਰ ਕੀਤੀ ਆ, ਕਰਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਕਿਹੜਾ ਅਫਸਰ ਆ ਜੀ? ਹੁੰਦਾ ਰਹਿ ਪੁੱਤ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਹੀ ਕਰਾਉਂਦਾ। ਹੋ ਗਈ ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਗੱਲ ਕਰਿਓ। ਕੌਣ ਸਾਹਿਬ? ਉਹ ਸਾਫ਼ ਸੂਫ਼ ਕਹਿ ਦੇ ਜੀ, ਉਹ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਲੰਡੂ ਜਿਹੀ ਆ। ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਗੰਦੀਆਂ। ਠੋਕ ਦਿਓ ਮੰਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਮੇਰਾ ਸਕਾ ਭਤੀਜਾ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਸਕੇ ਭਰਾਵਾਂ ਵਰਗਾ ਜੀ। ਰਾਜਿੰਦਰ ਜੀ, ਜਨਾਬ 30,000 ਰੁਪਏ ਫਾਈਨ ਕਰੋ ਇਨਕੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ 7 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁੜੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਠੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਟੱਪੇ, ਤੇ ਇਹ ਸਿੱਧਾ ਬਾਰਡਰ ਹੀ ਟੱਪ ਗਏ। ਓ ਡੈਡੀ ਜੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਤਾਂ ਵਸਾਉਣਾ ਹੀ ਆ। ਓ ਮੇਰੀ ਬੱਸ ਬਾਉਂਡ ਕਰਾ ਕੇ ਵਸਾਉਣਾ? ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈ। ਕੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਮੈਂ? ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ, ਜਿਹੜਾ ਹਰਿਆਣੇ ਜਾ ਕੇ ਖੇ ਖਾਂਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਮੇਰੇ ਭਾਣੇ ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਹੀ ਗਈਆਂ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਈ ਛੜਾ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ। ਮਾਰਾ ਸਾਲ ਦੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇੱਕ ਚਪੇੜ, 30,000 ਚ ਠਕਾ ਕੇ ਰੱਖਤਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ। ਲੈ ਤਾਇਆ, ਉਹ ਤਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਵਾਲੇ ਅੰਦਰ ਕਰ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੱਥ ਪੈਰ ਜੋੜ ਕੇ ਖੈੜਾ ਛਡਵਾਇਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਸਾਰ ਮੈਂ ਅੱਡ ਲਿਆ, ਜਲੂਸ ਕਢਾ ਕੇ ਰੱਖਤਾ ਮੇਰਾ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ। ਚਲੋ ਅਜੇ ਵੀ ਗੱਲ ਟਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਜੀ। ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਟਕੀ ਰਹਿ ਗਈ? ਓਏ ਤੇਰੇ ਵੀ ਮਾਰਾ ਸਾਲਿਆ ਠੋਲੂ, ਅਜੇ ਬਸ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਭੂਸਵਾਰ ਸੀ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਡੀਟੀਓ ਦੇ ਰੋਕੇ ਹੀ ਰੁਕਣਾ ਸੀ। ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਸਾਲੇ 4 ਪੈਸੇ ਬਚਾ ਕੇ ਇੱਕ ਬੱਸ ਹੋਰ ਲਵਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਕੀ ਸਵਾਹ ਲੈਣੀ ਆ, ਸਾਲੇ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵੀ ਡਬੋਤੀ ਸੀ। ਲੈ ਉਹ ਡੋਬਨ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਬੱਸ ਸੀ। ਚਲੋ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੁੜੀ ਕਿੰਨਾ ਦੀ ਆ? ਹਰਿਆਣੇ ਕੇ ਜੱਟੋਂ ਕੀ ਸੀ? ਚਲੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਪੱਕਾ ਤਾਇਆ, ਨਾਲੇ ਦੋ ਸਟੇਟਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਵਧੂ। ਉਹ ਯਾਰ ਪਿਆਰ ਵਧਾਉਣ ਨੂੰ ਗਾਹਾਂ ਉਹ ਚਟਾਲੇ ਆ ਜਾਂ ਮੈਂ ਬਾਦਲ ਕਰ ਵਿਆਹ ਆ ਕੱਠ ਕਾਹਦਾ ਕੀਤਾ, ਮਰ ਗਿਆ ਕੋਈ? ਐ ਕਰਿਓ ਭੋਗਦੇ ਜਾਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲਿਓ। ਬਾਪੂ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਭੋਗ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਲਿਖਾ ਲਾ, ਜਿੱਦਣ ਆਉਣਾ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਉਣਾ। ਹੈਂ? ਮੈਂ ਪਛਤਾ ਰਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਬੱਸ ਨਾਲ ਭੇਜ ਕੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਜਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਧਰਨਾ ਪਈ ਹੁੰਦੀ। ਉਹ ਧਰਨ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਲਵਾ ਹੀ ਦੇਣੀ ਥਾਣੇ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਮਾਨ ਨਾਲ ਧਰਨ ਤੁਰਨ ਸੱਟ ਕਰ ਦੇਣੀ। ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਾਹ ਥੱਲੇ ਨਾ ਦੱਬਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੋਡਿਆਂ ਥੱਲੇ ਦੱਬਿਆ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਤਾਇਆ ਤੱਤਾ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦਾ, ਲੈ ਛੋਲੇ ਖਾ, ਤੂੰ ਹੀ ਖਾ, ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਹਿਣਕਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਰ ਗਿਆ ਨਾ।
ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਉਸੇ ਮਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਵੇ ਫੋਨ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਐ ਹੋਰ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣੇ ਐ ਥੈਂਕ ਗੋਡ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗਣੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਮੇ ਥੀ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਨ ਵੀ ਬੰਦ ਥਾ ਹਾਂ ਫੋਨ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰਾਤਾ ਸੀਗਾ ਸੁਣ ਤੇਰੇ ਤੇ ਪਿਟਿਆ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕਹਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਆਪਾਂ ਅਰੇ ਪਰ ਸੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਡੀ ਕੋ ਤਾਂ ਇਹ ਬਾਤ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਈ ਨਾ ਕਿ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਬਿਨਾਂ ਪਰਮਿਟ ਕੇ ਹਰਿਆਣਾ ਮੇ ਮਾਰੀ ਖਾਤਰ ਬਸ ਲੈ ਕੇ ਘੁਸ ਜਾਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਓਹੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਡੀ ਮਨੇ ਘਣਾ ਭਲਾ ਬੁਰਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਹੁਣ ਵੀ ਤੂੰ ਇਸ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਘਰੇ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾ ਤਾਂ ਲਾਣ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਪਾਗਲ ਸਾਹਿਬ ਜੱਗੀ ਦੇ ਬਾਪੂ ਠੰਡੇ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਸੋਚ ਬਥੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਸ ਆਪਣੇ ਜੱਗੀ ਦਾ ਘਰ ਵੱਸ ਜੇ ਉਹੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਊਂ ਵੀ ਤਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਜਵਾਕ ਆਪਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਾਈ ਲੈਂਦੇ ਐ ਉਹ ਨੋਬੜ ਬੰਦੇ ਆ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਣ ਨਾ ਪਛਾਣ ਨਾ ਕੋਈ ਵਿੱਚ ਵਿਚੋਲਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵਰਤ ਵਰਤਾਉਣ ਨੂੰ ਬੰਦੇ ਮਾੜੇ ਨਿਕਲੇ ਫੇਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਵਰਤ ਵਰਤਾਵੇ ਤੋਂ ਬਸ ਕੁੜੀ ਚੰਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੱਗੀ ਦਾ ਬਣੂਗਾ ਕੀ ਮੈਂ ਜਾਣੂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕਿਆਂ ਨੇ ਲਵ ਮੈਰਿਜ ਨੇ ਕੱਤੇ ਹੀ ਨਾ ਮਾਨੇ ਅਰੇ ਬਾਹੂ ਜੀ ਬਾਹੂ ਜੀ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਾਤ ਤੋਂ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਕਿਸੀ ਬਾਤ ਕਰੇ ਤੂੰ ਅਮਨੀ ਮੈਂ ਇਸੀ ਬਾਤ ਕਿਉਂ ਕਰ ਸਕੂੰ ਬਾਹੂ ਜੀ ਤੇ ਬਾਹੂ ਬੜਿਆ ਤਰੀਕਾ ਸਹਿ ਜੱਗੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੇ ਮਨਾ ਲਈਏ तो एक प्रॉब्लम उरे खड़ी होगी है जी अगर कहो तो एक बात कहूँ मतलब सलाह दियो घर ते भग जा रे अपनी बहन ने भगा ले घर ते और आगे देख के चला ले सलाहकार हो रहा सरला सरला सुन बन गई बात के अब जब तेरे बाऊ जी ते बात करने आया तो मिल जाता हूँ रे तू बिल्कुल बावली होगी कौन करेगा बाऊ जी ते बात सेक कौन मैं जानू यो ही थारा यो कांडा काट सके तो बताओ कौन मेरी माँ सावित्री देवी मैं तो कह रही हूँ रिश्ते की यहाँ कर लो बहुत बढ़िया रिश्ता से लो जिले सिंह जी मन ने क्या था ना रिश्ता घना चाल के आवेगा ले आ गया लेकिन बृहस्पति विवाह का योग तो बना रहे से अपनी सरला की उम्र भी तो निकली जा रही है मेरा है मन ने उमर होगी इसका मतलब ये तो नहीं कि कड़े भी ब्याह दें छोरी ने कड़े भी की के बात से अच्छे घर का रिश्ता से सुथरा छोरा से अपनी बस चलने लग रही और के चाहिए तुमने एक बार मिलन में अर्जी के है और के बाकी सब देख के करियो तुम भाई एक बात याद रखिए कुंडली मिला के ही बात आगे बढ़ाइए हाँ भाई पंडित हाँ ये छोरी की माँ यह है छोरी के पिताजी जिले सिंह डांगी जी और यह है छोरे के पिताजी करम सिंह बड़ैत जी सत श्री अकाल राम राम जी राम राम यो यही है मुंडा मेरी पहले जी खुश हो ये मेरे करमा जी सत श्री अकाल जी राम राम जी एक मिनट पांच मिनट जी पांच मिनट आड़ा रुकना पड़ेगा राव काल चल रहा है अंदर की चल दा अंदर नहीं जी ऊपर चल रहा सा शुभ काम के लिए आए से तो पांच मिनट रुक के अंदर जावेंगे तो अच्छा रहेगा थोड़ी देर क्या करें एक मिनट बस जी हो गया आ जाओ जी आजो भीतर आजो बड़ा अजीब जी स्वागत है आजो आओ बैठो अच्छा बैठ जाओ बैठो जी बैठो मेहरबानी जी ओमवती बैठो पानी ले आइए ओमवती यो मारी बेटी सरला हाँ जी नमस्ते
रख दे बेटी, बैठ जा। सरदार साहब आपका छोरा देखने में तो ठीक लग रहा है और आपके बारे में भी सावित्री बाण ने मारे ते बताई दिया है। प्राजी, सानू भी थोड़ी कुड़ी बहुत सोनी लगी। लेकिन सरदार साहब, मारी एक शरत है। हैं जी? ब्याह जद होगा, जद लड़का लड़की की कुंडलियां आपस में मिट जाएंगी। पर चौधरी साहब, साढ़े तो मुंडे कुड़ी दे मामे फोफड़ जीजे मिलाए जाते हैं मिलनी च, आ कुंडलियां कंडलियां मिलाने का रवाज नहीं है साढ़े। पर हमने तो पहले ही बतला दिया था, आप तो बतलाया नहीं सावित्री बाण ने। पर चौधरी साहब, असी तो इन्होंने चीजा च विश्वास ही नहीं करते। पर हम तो मानना सा, कुंडली मिलाए बिना ब्याह को नहीं करूंगा। ठीक है डैडी, हाँ, अगले मंदे मिलाउन दो कुंडलियां। हाँ जी हाँ, मिलाओ मिलाओ। तुसी बताइए नाम, जन्म तारीख, समय, स्थान। जगतार सिंह बड़ैच, 29/1982, समा सवेर दा 5:30 बजे, पिंड छन्ना, जिला पटियाला। के मैं रट्टा लाई फिरदा। भाई लगन में सनी असूरे है तो बाप बेटे में बनती नहीं होगी, या फिर बेटा बाप तय दूर रहेगा। ना तुमको किसने बताता कि हमारी बनती नहीं? भाई कुंडली बोल रही से। मैं तो बोल दी सुनी नहीं। लड़का लड़की के 27 गुण मिल रहे से, गण 6 में 6, लेकिन मंगल सप्तम बैठा से राहु के साथ, तो लड़का मांगलिक से जी और लड़की मांगलिक नहीं है। तो इसका यह मतलब होया कि या तो रिश्ता टूट जाएगा या फिर लड़की शादी के बाद मर जाएगी। तो सुधी तरिया कहे ना कि यो ब्याह ना हो सके। डैडी जी, एक बारी जे तुसी एक मिनट, कुंडलियां मिली को नी, तो डैडी किस हिसाब से बोल रहते हैं? साड़ा मैनू तो अज तक कदे डैडी जी कहा नहीं। करम सिंह जी, बालकों की कुंडलियां मिली को नी, खा मुखा आप ते राहु काल में बाहर खड़ा करके रखे मन। पर असी तो इन्हें गलों मानते ही नहीं। आपके मानन और ना मानन ते के होवे, मांग लिखते ब्याह दें, मरवाने के बेटी हमने। एक बात सुनो पंडित जी, आप कितने मंगलिका का ब्याह पिपल तक करवा चुके, इसका भी करवा दो ना। बावड़ी हो गई के सिब्बू एबे बोलिया तो छोरा मांगलिक से सलाम मार जाकी। छोरी घर में बिठा के रख नहीं सके, कल तई तो इसने कोई छोरा पसंद नहीं आओ था, आज इसने कोई पसंद आ गया तो इब तम मना कर रहे हो। मैनू तो एक गलती समझ नहीं आती भी थोड़ी कुड़ी नू ऐसी केड़ी भैड़ी बीमारी चिंबड़ी है जड़ी मेरे मुंडे ना व्याह करते सार मर जूगी। बीमारी मारी छोरी ने नहीं, थारे छोरे ने सह। कमाल दी गल, बीमार मेरा मुंडा ते मर थोड़ी कुड़ी जाऊगी, किदां दीआं गल्लां करदे हो? डैडी मैं मंगलीक हां। पहला तू ये दसो ये बीमारी लवाई कित्थों? यजमान, यो बीमारी आपके लड़के में नहीं, उसकी कुंडली में से। तू तो चुप ही रह। हां मां, ऐश्वर्या राय ने भी तो करया था ब्याह पीपल ते। यो से कि इनके सप्तम में मंगल और राहु विराजमान से और उस पे शनि केतु और सूर्य की दृष्टि पड़ रही से, तो केवल पीपल ते ब्याह करके काम न बनेगा। और जो दूसरा उपाय है यो कर नहीं पावेंगे। नहीं नहीं पंडित जी, तुझे दसो, मैं कोई भी उपाय करूंगा। आपको कुतिया ते ब्याह करना पड़ेगा, वो भी काली ते। ओए की पकाई मारदा सी इथे मुंडा कुत्ती ना ब्याहना है। 21 दिन में वह कुतिया मर जाए, फिर इनका मांगलिक दोष खत्म हो जाएगा और लड़के लड़की की शादी हो सके से। डैडी बिल्कुल ठीक था है। और फिर टेमू तेरे ओता तेनू पावे कोई बीमारी होवे ना होवे, पर कुत्ती ना ब्याह करा के जरूर खट लेगा। डैडी देखो, मैं ऐसे कुड़ी नाल ब्याह कराउणा। ओ तेरा इस कुड़ी नाल ब्याह कर दे किथों आ, ए तां तेनू कुत्ती नाल ब्याह नू फिरदे आ। ओ फिर ओ कहता रहने भी 21 दिन बाद कुत्ता मर जूगा, उदू बाद मेरा इहदे नाल ब्याह हो जूगा। तू कुत्तिया मेरे घरे ना बड़ी। मन्ने तां पहले ही कहता कि बाप बेटे में बनती नहीं। तू बगाड़िया साडी कुत्तिया नाल रिश्ते कराउण वाले आ। मम्मी तुसी कुछ जोर पाओ। वे पुत, एहो जे रिश्ते लई मैं भी की जोर पावां। चौधरी साहब, सोनी कितिया सानू घरे बुला के। राम राम। सत श्री अकाल। तू जे मेरे घरे कुत्ती लिया के वाड़ी, मैं तेरी टंगे ना वरती था मैनू कही। डैडी गल तो सुनो। डैडी मेरी गल तो सुनो। रुको तो सही। डैडी समझा करो, मान लो कालू मेरा रिश्ता कितने होर कर दिया, जो उन्होंने कुंडली वाले चक्कर पा लिया, फिर मैं आ कुंडलियां कांडलियां मनाउण वाले दी मकान नहीं जांदा। जे तू किसी की धी भैन भी कड़ लिया, इन्नी नक उदो नहीं वढ़ी जानी जिन्नी आ कुत्ता ब्याह उन्ना वढ़ी जानी। लै ओ डैडी, आपां कहिड़ा बैंड बाजे दे नाल कुत्ता घरे लैके आउणा, नाले सिर्फ 21 दिन दी गल है। होर की,
ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕੀ ਦਿਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹਰ ਦੀ ਬਾਹਰ ਹਨੀਮੂਨ ਤੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਰੀ ਮਰਾਈ ਆਊ ਤੂੰ ਹੀ ਘੜੀ ਮੁੜੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਹਰਿਆਣੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੋੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਮੰਨ ਵੀ ਜਾ ਜੱਗੀ ਦੇ ਡੈਡੀ ਇੱਕੀ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਆ ਸਾਰੀ ਤੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਲਈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਕੁੱਤਾ ਪਾਲਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾਲ ਕੀ ਪਤਾ ਸੱਚੂ ਹੀ ਆ ਮੰਗਲ ਸ਼ਨੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜੱਗੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਚੱਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਈ ਮੰਨ ਲਿਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕਰ ਵੀ ਦਵਾਂ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਾਉਂ ਨਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ ਹੈ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਜੱਗੀ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕੇ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਸੰਗਲੀ ਪਾ ਕੇ ਘਰੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਵਾਰ ਕੇ ਪੀਣਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ ਦੇਖ ਲਾ ਗੁਰਮੀਤ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਭਿਣਕ ਵੀ ਪੈ ਗਈ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ ਮਰ ਜੂ ਲੈ ਦੱਸ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਕਾਹਤੋਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਮਝ ਲੈ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਤੱਪੀ ਗਈ ਲੱਭੀ ਫਿਰ ਕਾਲਾ ਕੁੱਤਾ ਚੱਲ ਚੱਕੀ ਵੀਰੇ ਦਾ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਪਾਇਆ ਤੂੰ ਤੇ ਗਿਆ ਦਸ ਮਾਂ ਜੰਮਿਆ ਏ ਕਿਹੜੀ ਰਤਨੀ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਪਤਨੀ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਪੰਡਿਤ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛ ਲੈ ਯਾਰ ਵੀ ਬੱਕਰੀ ਚੱਲੂ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਜੈੱਡ ਬਲੈਕ ਹੀ ਉਹ ਤੂੰ ਚੱਲੋ ਚੱਲ ਤੁਰ ਪੈ ਦੇਖ ਲੈ ਯਾਰ ਬਾਲ ਵਿਆਹ ਦੇ ਤੇ ਵੀ ਖਿਲਾਫ ਨੇ कैसे आए मिलने तुमसे भाई अरे मालिक कुत्ती हमारे हवाले छोड़ गया है क्या अरे ये नहीं तुम बार बार बॉयफ्रेंड बदलने की धमकी मत दिया करो अरे हम तुमको संभालेंगे लूसी को अच्छा सॉरी तेरा हाण प्रवाण जोड़ी फुल जाचू थोड़ी है साड़ी कोई मजबूरी लेकिन लूसी को पहले देख तो लो कि कैसी दिखती है फिर करने शादी की बात वो ये केड़ा कुंड कटी बैठी है देखता लई कहे जी है बस साडा तक कुंडली जी दा मसला है ता करके शादी करनी पै रही है हां जी लेकिन मालिक नहीं मानेगा वो बहुत प्यार करता है इससे अब तू आ कर मेरी मालक नाल गल करा लिया वो या नहीं है ना शहर में है ना आते जाते रहते हैं तू आ कर मेनू ऐसे पैसे दस किन्ने लेने हैं 2000 दे देना चलिए ध्यान रखना कुछ होना नहीं चाहिए इसको है ना कुछ नहीं हुंदा हुण तां साडे भी घर दी नूह है ठीक है अच्छा जैसे ही मालिक आएंगे ना तो हम इसको लेने आ जाएंगे तुरंत वापस कर देना है ना 21 दिन में वह कुतिया मर जाए वापिस हाँ वापिस करना पड़ेगा ना आएंगे जो अब हाँ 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 वापस तो ब्याज समेत करके जावांगे चार कतूरे भी देके जावांगे नाल
ਡੈਡੀ ਬਾਂਦਰ ਰਾਹ ਕੱਟ ਗਿਆ, ਕੁਛ ਮਾੜਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ? ਸਾਲਿਆ ਕੁੱਤੀ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਦੋਂ ਕੀ ਮਾੜਾ ਹੋ? लगन का मुहूर्त लिख लिया जा रहा है, चलो आज इसने इधर ले आ जाओ। हमने बेटा इसने तैयार कर दिया जी। आप उड़े आ जाओ। यो पूरा विधि विधान तय, हर श्रद्धा तय करना पड़ेगा। यो होया मंगलम पुंडरीकाक्षम मंगलाय तनोहरी आज जरूर आज पंडित जी रसम शुरू करो जी। विघ्न हरण मंगल करण गोरी नंद गणेश धर्म कार्य सिद्ध्यर्थे मिष्ठा भम समर्पयामी। खाना नहीं हाथ में पकड़ो जजमान। मुंह में नहीं हाथ में। ओम शांति ही, आप इसे यहाँ रख दीजिए। कलयुग कलयुग पृथ्वी में चढ़े अमक मासरे सोमवार वासरे अमक गोत्र अपना गोत्र बोलिए महाराज। वड़ैच वड़ैच गोत्रे लड़की का गोत्र। लैब्रे लैब्रे गोत्रे शादी के निमित्तार्थ कार्य कृषंतु आप यहाँ रख दीजिए। ओमनी दुल्हन को लेकर आओ। खड़े हो जाओ। हरिओम स्वस्ति ने इंदो महाराज। यजमान इसकी मांग में संधूर डालिए। लड़के के पिता वधू को आशीर्वाद देने आइए। यार मैं तो भी नहीं सार लो। आपको आना पड़ेगा यजमान। पे भी रखो जी, हाथ रखो आशीर्वाद का। सुखी राजा सुखी। अरे हाथ रख के रखो थोड़ी देर। हरिओम सुख शांति ही। मंत्र पढ़ो जी। हरिओम सुखी राजा सुखी सुखी सुख शांति। वधू का हाथ वर के हाथ में दीजिए। टलिया वीरे साडा घोड़ी चढ़िया वेख बराता चलिया ओ वेख बराता चलिया। पालो टाइया शाइया कस के लालो हो सूट बूट सोने जय पालो टाइया शाइया कस के लालो। नोट बना के जेबे पालो एक लाइन विच गड्डियां लालो वेखो सड़का मलिया। फिर से आशीर्वाद दियो दोनों पैदा रहो। सुखी राजा सुखी प्रजा। हरिओम सुखी राजा सुखी प्रजा सुखी यजमान। पार टांगा विच टल्लम टल्लिया
अपने तू तू बजे ओ शुक्र है टाइम ते पहुंच गए डैडी हले व्याह चली जांदा ही ओ मैं क्या बधाइयां वीर जी तू भरे भर तुसी इत्थे किवें आ गल तां माड़ी है भाई साडे भतीजे दा व्याह होवे ते सानू सद्या ही नहीं है एडा भी की रसेवा बड़ा मोह जाग गया ओदा तुसी कदे मरे पे बंदे ते ना हो हुण तुसी बैंड बाजे लेके आ गए ओ बैंड बाजे दा की वीर जी छिंदी तो पूरी बरात लेके आया सुख नाल मैनूं ऐ दसो वीर जी साडी होण वाली नोह राणी किथे ओ मम्मी किथे की आओ देख वीरे कोल बैठी लाल को गरीब आ गए ओ थोड़ी भैण मेरे भतीजे दा व्याह कुत्ते नाल ताया की कुत्ते खाणी ओ तू ते कहंदा है वीरे लई चन्न वर्गी कुड़ी लेके आवांगे ओ चन्न वर्गी ते की लियाउणी ही ओ तुसी ते होर ही चन्न चाड़ते नाले साडे चा ते मारते ना भरजाई दी गोदी च बहन वाले तू मेथों किते छित्र ना खा ली ओए ओ देखो देखो ओ लाड़े दी जुत्ती लै गया चाके कुत्ता ओ डैडी कुत्ता नहीं ओ वीरे दी साली होनी आ अगली 1100 लै के जुत्ती मड़ू हुण ओए तुसी क्यों साडा इत्थे जुलूस कढण आयो बंद करो पीपड़ियां ते दफा हो जाओ तो ओ ताया पीपड़ियां ना कह अगले 5000 रुपया लिया नाले बरात ता हुण डोली लै के जाऊ चक मुंडिया बोली ओ बारी बरसी खट के लिया क्यों भंगड़ा ता सजदा नच्चे ओ यार बस कर शर्म करो यार पीला देख जगी जिवें तू कहा वो कर लिया इस तो पहला मेरा होर जुलूस निकले जिथों लिया जाके छड़ के आ हले कल ही तो घर आई है एक करी पंडित जी तो पूछ लिए भी अगे करना की है अगे इन होर बीएड करवानी है जे इन्हें मरना ही होया उत्थे जाके मर जू एक तो डैडी तुसी गल गल ते तत्ते ना होया करो ओए तत्ता नहीं हाथ लागे वेख ठंडा होया पिया ओहो इक्कीआं दिनां दी तां गल है सारी ओए तू इक्कीआं नूं रोनी है उधर एक दिन च छिंदी ने मेरा जलूस कढ के रखता मर गए नचण तो पहले एक मिनट मेरी गल तां सुन ले ओ मेरी रब दा वास्ता मेरी गल बधाई लेके जावांगी मैं तां चिंदी तू नहीं बचदा जग्गी वीरे दे व्याह दी गल मैं आपदे पंडित नाल कीती मैनू कहिंदा जिन्नी खुशी आपदे वीर दे व्याह दी मनाएगा तेरा व्याह उन्नी छेती हो जू जे इन्नी अग लगी खुशी मनाउण दी जग्गी दा साधू बन जा लिया दिंदे उहदे नाल दी खोर ताया सियाणे कहिंदे घर दीआं दो नहीं लियाई दीआं नाले कि कल नू कुत्ते वाले सरदार ना वजन लग जाइए खड़ तेरी कंधे आटे दी खड़ जा जग्गी जी बड़े क्वाइट क्वाइट और दसो किदा चल रही तुहाडी मैरिड लाइफ कादी लाइफ डिस्टर्ब भी होई पई है भाई इंटरकास्ट मैरिज में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो आया ही करें कास्ट इत तो जून ही बकरी हुई पई है भाई इंसान प्यार मोहब्बत की खातर बहुत एडजस्टमेंट करे वो कौन था वो थारा अरे वही रांझा
रांझा ने नहीं भैंसा चराई 12 साल, कितना एडजस्टमेंट करा। उसने 12 साल भैंसे चराई थी, भैंस नाल शादी तो नहीं करी थी। मेनू तो इनी खेच चढ़ी पई है, जी करदा इट चाक के साले कुत्ते दे ठोका। ना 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 ना, पाड़ देगी फिर लोग कहेंगे लव बाइट। यार तू चुप करके अपने डैडी नु समझा, अपने दोनों दी मंगनी कर दे। जम्मा नहीं, मेरे बाबू जी ना माने जब तक थारी ओ मैडम ना मर जा। मैं सच कहना, मैं तेरे बाबू जी दी शिकायत ना मेनका गांधी नु कर देनी है, फिर देखेंगी। अरे भाई जल्दी से मिर्ची वाले लगा दे, हीरो नाराज हो गया। पप्पू ताया आ गया, रुक जो रुक जो, अजी ना बोलियो, लाके आ लंदो। करम सिया नू खान नू तनी पैंदी, जिनिया के थोड़े वालियां पैंदियां ओदे नाल ता घट ही पैंदी आ। ओ ताया गुस्सा का तो करदा, ओ इन्ना नू ता खुशी बड़ी जग्गी दे ब्याह दी। ए ता सारे मैं ना शर्तां लाई बैठे आ वी शिंदी जग्गी दे पहला मुंडा होऊ कोई कतूरा। पुत तेरा कसूर नहीं, कसूर तेरे जान वालियां दा, जिदा दे साले आप चावल ने ओदा दा छलारू जमता। लै ओ ताया तू सत्रह बत्रह गया, कोई आप दे टब्बर नू आप भी गाला कड़दा हुंदा। फड़ मु तेरे जमण दे, ओ ध्यान ना जायो पै ना जायो एक दूजे नू। होली किथे धर ना ला दी। ले फड़ दूध पी ला। ओए परा ले जा पीता होया, ਇਹ ਤਾਂ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਨੌ ਦੀਆਂ ਝਾਂਜਰਾਂ ਛਣਕਣੀਆਂ ਸੀ ਉੱਥੇ ਸਾਲੀ ਦੀ ਸੰਗਲੀ ਖੜਕਦੀ ਫਿਰਦੀ ਆ। ਇੰਨਾ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜੀ ਕਰਦਾ ਰੱਸਾ ਲੈ ਕੇ ਫਾਹਾ ਲੈ ਲਵਾਂ। ਇੰਨਾ ਵੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹਜੇ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੱਥ ਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਦੇਖ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਲੋਕ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਸ਼ਰਤਾਂ ਲਾਉਂਦੇ ਆ। ਆਖੇ ਜੱਗੀ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁੰਡਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕਤੂਰਾ ਹੋਊਗਾ। ਲੋਕ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਮੈਥੋਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਜੰਗਲ ਪਾਣੀ ਕਰਾਉਣ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਲੋਕ ਚਹੇਡਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਆਖੇ ਤਾਇਆ ਜਦੋਂ ਜੱਗੀ ਨਾਲੇ ਦਾ ਛੱਡ ਛੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਧ ਦੇਣਾ ਪਊ। ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਿਆ, ਇਹਨੇ ਖੋਰੇ ਮਰਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ, ਪਰ ਗਲ ਚ ਰੱਸਾ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਰ ਜਾਣਾ। ਬਸ ਡੈਡੀ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਹੋਰ ਸਬਰ ਕਰ ਲਓ। ਉਹ ਯਾਰ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੂਰਾ ਸਿਆਲ ਟਪਾ ਦੇਣਾ ਤੇਰੇ ਮੂਹਰੇ ਬੰਨੇ ਹੱਥ। ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਰਮਿਆ ਤੂੰ ਰੱਸਾ ਭਾਲ ਆਈ, ਉਹ ਵਿਆਹ ਰੇਸ਼ਮ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਰਲਾ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਲੂਸੀ ਮਰੀ ਹੋਈ ਦਿਖਾ ਦੀਏ ਫਿਰ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਲਈ ਹਾਂ ਕਹੂਗਾ ਨਾ। ਪਰ ਲੂਸੀ ਮਰੀ ਹੋਈ ਕਿਵੇਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਉਂਦੀ ਹੈ ਹਲੇ। ਆਪਾਂ ਮਾਰਾਂਗੇ, ਦੇਖ ਲੈ ਭਰਾਵਾ, ਹੈ ਤਾਂ ਘਰ ਦੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਕੇਸ, ਇਸ ਕੇਸ ਚੋਂ ਅਜੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਛੁੱਟਿਆ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਯਾਰ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਥੋੜੋ ਮਾਰਨੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਸ ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਦੀ ਦਵਾਈ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ। ਫੂਲੋ ਕਾ ਤਾਰੋ ਕਾ अरे सबका कहना है, अरे एक हजारों में हमरी नैना है। आई लव यू, आई लव यू टू। तू करके दिखाओ जरा दो को प्यार। अरे तुमको इतना सा इंग्लिश भी नहीं आता, तुम्हें को तो कह रहे हैं। अच्छा सॉरी, माफ किया। आओ ये जज्बा में बहुत अच्छा लग रहा है। सच्ची? हाँ। अच्छा लग रहा है ना, मालिक लाया हॉलैंड से तुम्हारे लिए। नहीं अपने लिए है? लेकिन सूट हम पर करता है। हाँ। पर मालिक को पता लग गया तो? अरे वो यहाँ है नहीं ना, बाहर गए हैं, पता नहीं कब आए। और ये राजकुमार ने बहुत बढ़िया पटकड़ी मार दी है, हेलवा गांव का नाम रोशन करेंगे लड़के। कुश्ती के शानदार आयोजन का आनंद लेते गांव के सारे लोग बहुत आनंद कर रहे हैं।
ਬੇਟਾ ਚੱਲ ਘਰ ਆ ਗਿਆ ਮਿਲੇ ਆਪਣੀ ਲੂਸੀ ਨਾਲ ਲੂਸੀ ਰਹਿ ਬਿਰਜੂ ਰਹਿ ਬਿਰਜੂ ਕਿਤ ਮਰ ਗਿਆ ਯੋ ਰਹੋ ਬਿਰਜੂ ਅੱਜ ਭੋਜਪੁਰੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖੋਗੀ ਕਿ ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਮਾਲਿਕ ਹਾਂ ਮਾਲਿਕਕਿਧਰ ਰਹੇ ਸੇ ਤੂੰ ਅਰੇ ਬਸ ਮਾਲਿਕ ਘਰ ਪੇ ਹੀ ਹੈ ਘਰ ਪੇ ਕਿਤ ਸੇ ਤੂੰ ਅਰੇ ਮਾਲਿਕ ਵੋ ਜੋ ਆਪਣਾ ਡਰਾਇੰਗ ਰੂਮ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਸੋਫਾ ਕੇ ਆਗੇ ਵਾਲਾ ਟੇਬਲ ਸਾਫ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਅੱਛਾ ਉਸੀ ਟੇਬਲ ਪੇ ਟਾਂਗ ਧਰ ਕੇ ਤੂੰ ਖੜਿਆ ਸੂ ਮੈਂ ਮੰਨੇ ਤੂੰ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ पहले टेबल साफ कर रहे थे ना मालिक अब तो लूसी को बाहर घुमाने के लिए आए हैं रे जल्दी आ जा घर आ लिया सू में जी मालिक आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे बिरजू अब देखते हैं ना आई दिले मुश्किल बट मुश्किल में तो हम पड़ गए भगवान इसकी आत्मा ने शांति दे भाई बस नहीं मैंने क्या था ना मर जाएगी मर गई थोड़ा फोन दियो क्यों फोटो निकालनी है क्लाइंट को दिखानी पड़ेगा ना और हमें कद मरी जाओ बस जी दो घंटे पहला आखिरी दुध पीता इनू ले जी फिर दबे ही असी ओ यार दबना ही है होर ए रिश्तेदार ने बारो आना भी पहला उन्होंने उड़ीकना जगी भाई जल्दी से लूसी को वापस करिए अरे चश्मा मत देखिए भाई जल्दी वापस करिए ऐसे कैसे सोई पड़ी है बीमार है क्या कौन से यो लूसी इन्हें दी जी यो तो ऊपर जा ली नहीं नहीं हाँ हाँ करनिया ਕੱਠੇ ਹੀ ਡੱਬ ਜਾ ਹੁਣ ਉੱਠ ਹੋਏ ਕੀ ਪੰਗਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸ਼ੁਕਰ ਲੈ ਆ ਤਾਂ ਉਠਕੜੀ ਹੋ ਹਜੇ ਵੀ ਪਿਆ ਕਿਤੇ ਟਾਪੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ लूसी कहाँ है हम स्वर्ग में कि नरक में साड़िया छन्ने है तू ना तू बिंद से करे पर जाए दस की नहीं आ सकता सी मालिक आ गया है मेरा काम नहीं कर रहा है दिमाग पट्टा दो अरे कहाँ फंस गए चल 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 लूसी चल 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 जल्दी अरे चल इतने नाल तो हो गया तेरा तलाक हुण नवी मंगनी दी तैयारी कर ओ जग्गी बापू भज्जा जांदा यार फेर बिठा लिए नु पहला समान तां रखा दे गड्डी च आ गया एक मिनट गुरमीत मेरी जुत्ती लिया ओहो पहले ही लेट होई जाने जेड़ी मिलती है पाला इथों ओ यार जेड़ी मिलती नु मैं गुरुद्वारे आया होया ओ नवी जुत्ती लेके आया जेड़ी मैं जग्गी दे मंगने लई मंगाई आ ओए हौली बोलो की मंगना लाई है जरूरी रौला पा के जाना यार असी किसे गल्लों काणे आ जेड़ा बुक्कल च गुड़ भलना मैं तां इदां ही ढोल बजा के जाऊं चलो बजाई चलो फिर ले फड़ पा जुत्ती ऊ ही बोलन लग जाना ओ हां भी ताया किधर चले मंगवे लीड़े पा के मनुसा लग गया सवेरे सवेरे मथे ਲਿਆਵਾ ਕੱਚੀਆਂ ਤਰੇਲੀਆਂ ਲਿਆਓ ਦੱਸਦਾ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੇ ਆ ਦੱਸੋ ਜੱਗੀ ਦਾ ਮੰਗਣਾ ਕਰਨ ਚੱਲੇ ਆ ਉਹ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਸਾਲਿਆ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨਾਲ ਮੰਗਣਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਇਹ ਮੋਗਲੀ ਆ ਉਹ ਡੈਡੀ ਕਿਉਂ ਐਵੇਂ ਮੂਡ ਆਫ ਕੀਤਾ ਸਗਨਾ ਦੇਣਾ ਆਓ ਚਲੀਏ ਉਹ ਜੱਗੀ ਮੈਰ ਖਾਦਾ ਡੱਬੇ ਉਹ ਰਾਜੀਆਂ ਸੀ ਤੇਤੋਂ ਓਹੋ ਚਲੋ ਚਲੋ ਕੀ ਮੱਥੇ ਲੱਗਣਾ ਉਹ ਗੇਟ ਲਾ ਜੋ ਕੱਲ ਨੂੰ ਸਮਾਨ ਚੱਕਿਆ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲਾਇਓ ਸੋਬੇ ਜੀ ਸਮਝਾਓ ਮਾਰੇ ਬਾਪੂ ਨੇ 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਮੈਂ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਚੱਲਿਆ ਦੇਖ ਭਾਈ ਲੁਗਾਈ ਉਸਕੀ ਰਹੀ ਨਹੀਂ
थम छोरो ने घर ते बाहर कर दिया, ये के कर रहे वो? सब थारा कसूर से। देख सुबह जे इन छोरों की जगह मन्ने एक छोरी पैदा की होती ना तो इस बुढ़ापे में धक्के ना खाने पड़ते मन्ने। देखता हूँ बात तो तेरी ठीक से, पर इब जो हो गया हो गया। आप ही बताओ सुबह जी, इस उम्र में ब्याह करवाएगा यो मारी नाक नहीं कटवाएगा? ये बताओ तू ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा से? देख सुबह मन्ने एक चांस तो लेना ही पड़ेगा। देखता हूँ चांस मिस फायर हो जाएगा। मालिक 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 वो लूसी भाग गई है। के क्या जी, बहुत बहुत मुबारक। तानवी चौधरी साहब बहुत बहुत मुबारक। शुक्र है शुक्र है। बहुत बहुत बधाइयां बापू जी, बधाइयां। शुक्र है दादा, सारा को सुखी सांदी हो रहा है। बस उन्हें के भी यही मेर बना के रखी। हाँ जी हाँ जी। कुत्ता? अरे वाई कुत्ता ना सह, जिस गल तेरा ब्याह हुआ था। नहीं नहीं बाबू जी, वो तो कन बहुत बड़े बड़े सी, ये तो बहुत छोटे छोटे वो नहीं है क्या जी? एक मिनट एक मिनट। यो देखो अपनी आंखों से देख, यो देखो ये तो साडा कुत्ता। यो देखो बाड़ा बनाया मन्ने। ओ नहीं जी, इन तो मैं तोड़िया के सामने तो पके हैं। आधा शाख शाख चमत्कार ही हो गए सी बाजी। चमत्कार ना से, मरने का ड्रामा से। ड्रामा ड्रामा। अच्छा जी, ओए ओए तू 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 ड्रामा की तसी मरना है? आ देख लो जी, इंसान उन चाहे दी जानवर, पर करालियां हुंदी हैं ड्रामे बाजी ने। बकवास बंद करे अपनी। सरदार जी थमने तो शर्म मानी चाहिए थी। मुंडा साडा कुत्ते दा व्याह के सारी शर्म तो साडी तुसी मारती, होर कित्थों ले आई है? एक मिनट, एज मेरे डैडी दा कोई कसूर नहीं, जो कीता मैं कीता है। तुसी मेरे नाल गल करो। जग्गी तू नीचे आवाज में बात कर, मारे बाऊजी ते अपने बाऊजी से तू इस तरह बात करे? हां ऐं करदा, आ सामने खड़े पूछ लो। बाऊजी लोकां ने साडा मखौल ही एडा उड़ाता, बस सब कुछ हो गया। मैं तो छोटी सी गलती ना है कि तेने कह दिया होगी, यो हमारी बेटी की जिंदगी का सवाल है। कया सुनिया माफ करो, यो रिश्ता ना हो सके। सरला मेनू गलत ना समझ। मैं मारी लूसी ने थारे फंक्शन में डिस्टरबेंस ही कर दी। तू क्या ने माफी मांगे भाई, तेरे कुत्ते ने तुम्हारे पे एहसान करया से। इब टांग मत खींचे तो बतला रहा सुना, गलती तय आ गया। हाँ तू तो न्यू बोल रहा है, जुकर तने कुछ बेरा ही ना से। यो थारा कुत्ता से? कुत्ता नहीं से, बालक से मारा। तो फिर यो थारा दमाद से? सठिया गया केताऊ। तो तने यो बेरा नहीं के इसका ब्याह हो रहा से, इसकी गिल है लूसी ते ब्याह? रे बावले कट्ठे हो रखे के तो कुत्ता भी दुखे ते ले आया के? बेजबान जानवर ते ब्याह करया तन्ने, कुन सहरे ते जंगल का राजा? वो है जा कोई चक्कर नहीं जी, मैं मंगली का ना, वो ता करके आओ पाया पंगा जा करना पै गया। तुसी गलत सोच रहे हो।
सही सोच रहे हो मैं। यो टीवी अखबार वाले बोल बोल के थक गए, अक बेटी बचाओ कोई ना सुने। ये बिछोरे गणे छोरियां कम, यो तो एक दिन होना ही था। ओ काका मेरे मुंडे नु कुड़ियां दा घाटा नहीं। वो तो दिखे से ताऊ दिमाग का घाटा से। ते तू कुत्ती नु अपना पुत बनाई बैठा, तेरा दिमाग बाला। दिमाग से और दिमाग खराब भी से, जाट गेल पंगा महंगा पड़ जाए ताऊ। ना असी नेपालियां, असी भी जट्टियां। फिर तो और शर्म की बात है, गीता में तो बड़े शेर बनो और ब्याह कुत्तियां गेल। गीदड़ा का बेरा चालिया ग्रुप घूमे से, बोले शेर मारना से शेर मारना से। अरे डूब के मर जो, जाटा की ना कटवाओगे के। सारे पौड़िया पंडित पाए हुए हैं, इन्हें पूछ जो पूछना। अरे लेकिन मैंने कुत्ता चोरी करने खाते तो ना कही थी। चोरी? अरे बिरजू घर ते लूट सी चोरी होगी और तन्ने बेरा भी नहीं पाटा। वो हम ये बाऊजी के हुए हो गया भाई के ढूंढ रहा से? वो डॉक्टर ते मिलने मन्ने। क्या हो गया? वो मारे में खून की कमी से ना। सीधे हाथ पे जाके सीधे हाथ पे मुड़ जा, डॉक्टर रट्ठी ते मिल लिए। बोरे की कर रहे से भाई? मन ने भी रक्तदान करना है। गलत हॉस्पिटल में आ गया तू, तू मेंटल हॉस्पिटल जा। इबे तो कह रहा था खून कम से। हाँ तो इसी करके तो देना है सू। मारी माँ कहा करे कि बांटन ते चीज बड़े है, इब खून बांटूंगा तो खून बढ़ेगा ना। अरे बहन जी यो भी काट दो। रे के होया, इबे तो दो ही बूंद निकली से। इबे जितना जिसका सामर्थ्य उतना ही देगा, जाट का खून से दो बूंदे भी बोतल पे भारी पड़ जाए। अब निकालो जी। सुनियो जी, पिछाणिया पुष्पा मौसी का बेटा ना?
वो नहीं जी, वो भीतर आपके साथ रक्तदान कर रहा था ना। आप भी रक्तदान कर रहा करोगे? वो बस जी अपने समर्थ के हिसाब से दान करता रहूं जी। आप और अक्सर आते जाते रहो के रक्तदान खातर? हाँ जी। फिर तो बढ़िया से आगे तक इकट्ठे आ जा करेंगे और साथ साथ थाली खटिया ले लिया करेंगे रक्तदान खातर। लो मैडम जी दूध केड़ा। थैंक यू। अब इनते भी तो दे दियो। ना इसने नहीं देना। क्यों? खून तो इसने भी दिया से। ओ जी वो ये... मारा व्रत है जी। जा भाई मारे सेका गरीबा में बांट दे। जा जा। भारत में भी रक्तदान? वो बस जी भगवान अच्छी छोरी मना दे कोई बस। क्यों हो गया इतनी जल्दी में बुलाया? हाँ आज नेत्रदान कैंप लग गया से है ना। चल हम भी फार्म भरेंगे। नेत्र भी दान? हाँ मारे मरे पाछे किसी की तो आंखा में रोशनी आवेगी। देख सरोज किडनी लीवर तो तुम्हारे पहले ही दान में लिखवा चुकी है। छह छह बार खून दान कर दिया। बाड़ी मारी तन्ने मेडिकल स्टूडेंट खातर रखवा दी। हाँ। मैं तो थारे चक्कर में पढ़िया था के एक ते दो हो जाएंगे, तन्ने तो एक भी पूरा नहीं रहन दिया। अरे यो चक्कर वक्कर के बोल रहा से सुबह? इब के बोलू जिब ते तन्ने देखा से ना तेरी गिल प्यार हो गया से मन। अब यो ना हो सके सुबह। मारे बाबूजी मारा ब्याह वही करेंगे जहाँ वे चाहेंगे। अरे पागल ब्याह खातर कौन बोल रहा है तन्ने? मैं तो बस तन्ने प्यार करूं सु। मैं इसी उसी छोरी ना सु सुबे। कित बागरी से बावली, मैं तो मजाक कर रहा था। मैं भी सौ सा छोरा ना सु। एक दफे सूबे किसी का हो लिया ना तो फिर किसी और का ना होता। के बोले तेरे बाबूजी? मन ने भी बात करी नहीं, कर लूंगी। कद जब तेरे बाबूजी ने कोई अच्छा छोरा मिल जाएगा। नाराज मत हो वे, तेरे ते कुछ देना से। आंख बंद कर, तोनू कर। बता तो दे के देना से। पप्पी अच्छा ये वाली किसी लागी? बढ़िया से। फिर तो बढ़िया से, इसने देखकर तू मैंने याद तो करेगा। कुछ सोचा बेटा? बाबूजी इतनी जल्दी ब्याह, मन्ने थोड़ा वक्त तो दो। वक्त ही तो नास है बेटा, तने तो बेरईस है। एक बै जिस छोरी की सगाई टूट जा, सौ सौ बात बढ़ाने लोग। और लोग इसे मिले से, सब जानते हुए भी रिश्ता करने तैयार से। कितने मिले हैं इसे लोग? और कुंडली भी तो मिले से। देख बेटा यो जरूरी नहीं से कि जिंदगी में जो चाहो बस आप मिल जा। मने इस जिंदगी में आप जी से बाबूजी मिल गए, मने तो सब मिल गया। अर्ज मारे बाबूजी ने लागे कि मैं खुश रहूंगी तो करा दो ब्याह। यो लो गरम रोटी लियो, वह ठंडी वाली मैं खा लूंगी।
हेलो ठीक सके तू पूछ ले हूं ठीक हां जगी बाऊजी ने हमारा रिश्ता कहीं और तय कर दिया यू सच है जगी कि जो तने मारी खातिर करिया वो और कोई ना कर सके पर एक सच यो भी है कि अपने बाऊजी ने दुखी करके मैं कभी खुश ना रह पाऊंगी जो तू मन्ने सच में समझे तो मन्ने माफ कर दे जग्गी चेतियां चो जाना नहीं हो तेरा नाम कढ़िया उस वेले मर जू जे हाथ मेरा छड़िया चेतियां चो जाना नहीं हो तेरा नाम कढ़िया उस वेले मर जू जे हाथ मेरा छड़िया तेरे लिए मजाक हुंदा साड़ी जान ते बन जावे जदो ना तू हमें सामने मैनू सुख दाना सारा लूसी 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 तू बर्बाद किया मैनू सुनिया सी रिश्ते त्रोण वाले कुत्ते होंदे अज देख भी लिया एक पंडित दी कुंडली करके मेरा मेरा प्यार फिका पै गया खत्म करता सारा कुछ खत्म हो गया लूसी छांदी पूरी कौन करू कमी तेरे वाली थांदी हासियां नू ताप चढ़दा अख हंजुआ ना पर जावे जदों ना तू होवे सामने मैनू सुख दा ना सावे जदों ना तू होवे सामने मैनू सुख दा ना साया वे ले पुत रोटी खा ले नहीं मम्मी मैं नहीं खानी ले है दस खानी का तो नहीं सच्ची कहना मैनू भूख नहीं ले मैं खवानी है मेरे पुत नू मेरा चित नहीं करदा सच्ची कहना ले चित का तो नहीं करदा ले मम्मी मैं खानी नहीं सच्ची कहना मैं मेरे भूख नहीं है जक्की दे डैडी मेरे तो कॉलेज च हौल पई जांदे ने मुंडे ने कल दी रोटी नहीं खाधी मैं की कर सकदा गुरमीत जगी पुत जे तू कहे मैं तेरी खातर एक बारी फिर उन्हां कोल जाया वा शायद मेरे निमन नाल मेरे पुत दी खुशियां वापस आ जान नहीं नहीं हुण कोई फायदा नहीं उन्होंने उहदा रिश्ता किते होर करता आई किवें करता ताया तुसी हां वीर जी
ताया जग्गी वीर दा व्याह तां उत्थे ही होगा जिथे बाई दा रोका होया सी। असी सारे तुहाडे नाल खड़े आ, दसो करना की आ। बैठ जो बेटा, बैठ जो। जोड़ी तो घनी सूत्री लग गई से, तो फिर ये रसम शुरू करी जा। हाँ हाँ जी, क्यों नहीं करो जी, टाइम भी हो गया। इस वक्त यो लोग यहां से सदा जी आप यहां इस वक्त ਅਸੀਂ ਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨ ਆਏ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜਲੇ ਸਿੰਘ ਜੀ? ਉਹ ਮਸਲੀ ਪੈਰੀ ਪੈਣਾ ਜੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਰ ਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਚੋਂ, ਉਹ ਬਸ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਚ ਮਨ ਮਟਾ ਜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਦੋਂ ਦੇ ਥੋੜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਨਾਰਾਜ਼ਗੀਆਂ ਤਾਂ ਚਲਤੀ ਰਹਤੀਆਂ ਜੀ। ਆਪ ਸੁਭ ਘੜੀ ਪੇ ਆਏ ਹੋ, ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੋਂ ਕੀ ਸਗਾਈ ਹੈ, ਆਇਓ ਤੋ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਕੇ ਜਾਓ, ਆ ਬੈਠੋ। ਕਿਉਂ ਜਲੇ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬੈਠੋ ਜੀ। लड़के ने अंगूठी दे दो जी। जी भर आवे इसे मुके पे, बाप का घर छूटता दिखे ना छोरी। हाथ जोड़ू सु सदा जी, यहां ते चले जाओ। यहाँ के तन गलती करी है छोरे। गलती तो आप कर रहे हो बाबूजी। तू चुप कर, सरोज चुप कर। माफी चाहूं बाबूजी।
पर सरोज अपनी खातर तो चुप ही थी। इब चुप रह रही सू तो मने घुटन सी लाग रही से। जग्गी ने जो सरला के खातिर करिया बाऊजी, वो कोई ना कर सके से, वो कोई ना कर सके से। और मैंने ला लो अंकल, मैं भी थोड़ी मंग कुंडली रखे करके फंसे पर कुत्ते नाल गया मैं भी नहीं कर सका। जग्गी भाई सरला ने बहुत प्यार करता। चौधरी साहब, जग्गी ने जो भी झूठ बोल के कीता उहदा कसूरवार मैं हां, ना मैं अपने पुत ते दबा पाउंदा ते ना ही गलत कदम चुकदा। मैं तो इतना जानू सू सरदार जी कि यूं मारी बेटी की जिंदगी का सवाल था। कुंडलियों पे अटूट विश्वास है मारा। जिस तरह मैं अपनी बेटी की परवाह करूं सुना, इसने भी करी होती ना तो 21 दिन तक कुतिया के मरण का इंतजार करता। 25 दिन हो लिए चौधरी, लूसी तो बेबी कलाबाजियां खाती फिरे। थारे इस पंडित की विद्या तो गलत साबित हो गई चौधरी। वह पंडित, तू तो कहे था कि 21 दिन में कुतिया पर यो तो इब यो कुत्ते की कुंडली देखनी पड़ेगी कि कुत्ता क्यों नहीं मरा। हो सके से यो कुत्ता भी मांगलिक हो। भाई कुंडली है इसकी। तेरी कुंडली तो मैं इभी गढ़ दूंगा पंडित। अरे छोरे, तू मारे बीच में ना पड़ा है। बीच में तो मैं पढ़ूंगा चौधरी। मारी लूसी की शादी तुम लोगों ने इस तय कर दी, वो तो थारे पंडित की विद्या फेल हो गई, नहीं तो मारी लूसी तो मार डाली थी ना। मारी विद्या पे उंगली तू ना उठा सके है। और मैंने आज तक जितनी भी भविष्यवाणियां करी है ना, उसमें तो एक भी गलत साबित ना हुई। हा? अरे अब बावली बूझ, तेरी विद्या तय जानवर नहीं मरे है तो इंसान तो बहुत दूर की बात है। अरे इस तरह की कुंडलियों पे मने सैकड़ों घर उजड़ते थे, अगर जो भी घर बचे तो तुम्हारा नाम सिर्फ पंडित नहीं। अच्छा फिर तो तन्ने अपनी कुंडली भी पढ़ी होगी। हाँ पढ़ी। तो बता तू कितने साल जीवेगा। 30 साल जीऊंगा। तू 30 सेकंड जी का दिखा। इस तरह तो कोई भी मारना चाहेगा तो मार ही दोगे। इसी तरह कोई निभाने पे आ जाएगा तो निभा ही लेगा ना। तेरी कुंडलियां के कर लेंगी, रिश्ते दिलों तेनी बहन चौधरी, कुंडलियों तेनी मन्ने भुगत राख्या से बेटा। कुंडलियां ही निर्धारित करें से रिश्ता निभेगा या नहीं। बाऊजी अगर कुंडलियां से निर्धारित कर सके कैसे बाऊजी, तो मारी कुंडली थारे हाथ में से मने एक बार खुशी दे दो। जो तेरे साथ होया बेटा वो मेरे हाथ में नहीं था। बाऊजी तो आज जो थारे हाथ में से उसने तो ठीक कर ले। बिजली की तार गलत जुड़ जाए ना तो भड़ाका उठिया करे। आप तो जिंदगी गलत जोड़ रहे हो। दिल तोड़ के कुंडलियां नहीं मिलिया करे हैं चौधरी साहब। ज्यो आपने लागे ना इस बेजुबान के मरण ते थारी बेटी खुश रहेगी, तो लियो मैं बेस ने मार दूं। सुबह नहीं, सुबह सुबह का नाम भी इस घर में लिया ना तो गोली मार दूंगा, इसने भी और अपने आप ने भी, याद रखियो। सरोज कह रही थी छोरा बहुत ही अच्छा है, बेटी खातर एक बार तो सुबह से मिल लो।
तुम्हारी पहली आड़ी गलती को देना है। मैं अपनी गलती खत्म करता हूं साथ न जोड़ो, माफ कर दे बेटा। बताइए सबने जी, खुश रहो खुश रहो। ਨੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਨੂੰ ਲੱਭਣੀ ਨੂੰ ਲੱਭਣੀ।